खुदाबंदी हजूरी च खुदा आप सब दा वेलकम करते हैं। खुदाबंद तुम सब नु आशीष देवे। खुदाबंद असीं धन्नवाद करदे हां। खुदाबंद ने सानू अज फिर इकट्ठियां कीता। खुदाबंद असीं धन्नवाद करदे हां। असीं मिल के खुदाबंद दा धन्नवाद करिए। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। हालेलुया, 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 Hallelujah, Lord, Hallelujah, praise the Lord, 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 praise the Lord. Thank you, Jesus, thank you, Jesus, thank you, Jesus, thank you, Jesus, Lord, Hallelujah, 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 Hallelujah. Hallelujah, Lord, thank you, Jesus, thank you, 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 Lord, Hallelujah, Lord. Shinde bor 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 sir bir kara bara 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 Praise the Lord, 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 praise the Lord. Thank you, Jesus, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Khudabandi tareef, Lord Jesus, de dhanwad, Khudabandi, Lord Jesus, hallelujah. Lord Jesus, de dhanwad, Khudabandi, din vaste, samay vaste, Khudabandi, Lord Jesus, de dhanwad, Khudabandi. हर एक बीते हुए समय वास्ते खुदावन लॉर्ड जीसस तू सानू संभाल के रखिया लॉर्ड जीसस हालेलुया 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 थैंक यू जीसस थैंक यू जीसस थैंक यू जीसस थैंक यू जीसस लॉर्ड खुदावन तेरा धन्यवाद लॉर्ड जीसस खुदावन साडे वास्ते अपने पवित्र लहू बहा दिता खुदावन तेरा धन्यवाद लॉर्ड जीसस हालेलुया खुदावन साडे गुनाहां करके तेरे हत्था पैरां च किल्ट हो गए खुदावन तेरा धन्यवाद लॉर्ड जीसस हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, Lord. Hallelujah. Khudabandi da dhanwad, Khudabandi. Sadiyan gandiyan socha karke Khudabandi te sir te kandiyan taaj rakhiya gaya, Lord Jesus. Te dhanwad, Khudabandi. Hallelujah. Hallelujah, Lord Jesus. Khudabandi sade gunahan karke Khudabandi sa apna pavitra lahu bahaya Khudabandi main te dhanwad kardi, Lord Jesus. Hallelujah. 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 Praise the Lord. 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 खुदावन असीं अपने आप नूं खुदावन ते लहू च छपाउंदे हां ला जीसस ते लहू दे नाल धो के अपने आप नूं पाक ते साफ करदे हां ला जीसस हालेलुया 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 ओ ला जीसस इस सुनन च बोलन च खुदावन बहुत सारी असीं गलतियां करदे हां ला जीसस ते सानूं माफ कर खुदावन असीं जो भी हुण तक सोचिया जो बुरा बोलिया खुदावन सानूं साफ कर ला जीसस ते लहू दे नाल खुदावन अपने आप नूं असीं साफ कर लैंदे हां ला जीसस हालेलुया यस ला जीसस खुदावन सानूं धो दे खुदावन सानूं साफ कर दे ला जीसस हालेलुया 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 खुदावन तू सानू ने प्यार शांति दे आनंद दे नाल भर दे ला जीसस हालेलुया हालेलुया यस लॉर्ड यस लॉर्ड यस लॉर्ड हालेलुया लॉर्ड थैंक यू जीसस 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 लॉर्ड हालेलुया प्रेज द लॉर्ड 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 Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Lord, Khudaban. Tere bachan ch likhiya ki jadon mera paak rooh aavega saade andro khushi diyan lehra phut pangiyan. Oh, yes, Lord Jesus. Khudaban, sanu apni aap de naal apne pyar de naal paar diyo, Lord Jesus. Khudaban, taaki Khudaban, oh, khushi diyan lehra Khudaban saade ch chal paina, Lord Jesus. Hallelujah. Khudaban, saade ch oh, pyar wali aag baal jaave, Khudaban, jehdi kadi vi thandi na ho sake, Khudaban, Lord. Hallelujah. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. हालेलुया खुदावन सी हमेशा तेरे विच खुदावन ताजगी पांदे रहिए ओ लॉर्ड जीसस हालेलुया लॉर्ड जीसस तुस साडे विच दिन ब दिन खुदावन अपनी खुशी नु होर भरदा जा आनंद नु होर भरदा जा ओ लॉर्ड जीसस हालेलुया Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Khudaban Lord Jesus, Khudaban tera dhanwad, Khudaban tere pyar waste, teri mohabbat waste, Lord Jesus, tera dhanwad, Khudaban Hallelujah. Oh Lord Jesus, Khudaban teri mazoodgi waste, tera dhanwad, Khudaban tere bachche ch likhiya ki jithe do ja teen mahina te ikatthe honge, utthe meri hazuri hovegi, utthe meri mazoodgi hovegi, Khudaban tera dhanwad, Lord Jesus, Khudaban teri mazoodgi sade vichkar, Khudaban. तेरा धन्यवाद कर दे लॉर्ड जीसस हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड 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 थैंक यू जीसस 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 हालेलुया प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड थैंक यू लॉर्ड खुदा दे तारीफ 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 लॉर्ड जीसस हालेलुया
ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਅਸੀਂ ਸਦਾ ਪ੍ਰੇਅਰ ਚ ਅੱਗੇ ਵਧਦੇ ਹਾਂ ਸਾਰਾ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੇਅਰ ਕੰਟੀਨਿਊ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਹਾਲੇਲੂਇਆ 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 ਪ੍ਰੇਸ ਲਾਰਡ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਪ੍ਰੇਸ आपके पाकलाम से पढ़ते हैं कोशिश करते हैं आपको दुआएं करते हैं सारे माने पहुंचे मैं आप से दुआ कहना जाए बाप हमारे सारी बच्चे जो हम करते हैं आपको पसंद आए बाप का तरीका आपको पसंद है पढ़ के तक लग जाए बालते हैं पाकलाम जो बातें सुनते हैं जो पढ़ते हैं अब हमारे लिए बात से बरकत हुआ पाकलाम के एक लफ्ज को एक एक भेद को समझ सके हैं पाकलाम के सारे भेद हमारे पर खुले हैं बाप और जितनी हम दुआएं करते हैं हमारे साथ वहाँ की माने पहुंचे हैं बाप हमारे साथ वहाँ पर हमें कोई रुकावट ना कोई बंदिश ना हमारे साथ वहाँ आपको की माने पहुंचे हमारे साथ दुआओं का हमें जल्द जल्द जवाब मिले बाप सब कुछ मांग लेते हैं आपके बड़े मसीह के नाम से आमीन हाँ जी अगे असि प्रभु जी मैम गीत गावे मम्मी हुणा नाल मिलके मम्मी जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी तुसी गीत गाओ की हाले ले जा धन्यवाद शक्तिमान पिता जानी बुमारिये यशुदा लहूगी आ जानी बुमारिये यशुदा लहूगी आया जानी बुमारिये यशुदा लहूगी आ तू ही मेरी जिंदगी ते तू ही मेरी बंदगी तू ही मेरी जिंदगी ते तू ही मेरी बंदगी मेरे जुन दी बजाए जानी बीमारिये यशुदा लहू गया आ जानी बीमारिये यशुदा लहू गया चेते कर दिया मैं तेनू यशु नाम ने हराया सी चेते कर दी मैं तेनू यशु नाम ने हराया सी यशु दे लहू ने तेनू जड़ी तो मकाया सी यशु दे लहू ने तेनू जड़ी तो मकाया भी मेरे यशु जीन दी बजाए जानी बुमारिये यशुदा लहू गया जानी बुमारिये खुशी दियां आवाजा मेरे कना विच पैन गियां खुशी दियां आवाजा मेरे कना विच पैन गियां हुण ना मेरे ते सदा अदासियां रहन गियां हुण ना मेरे ते सदा अदासियां रहणगियां यशु मेरे जुण दी वजाए जानी बीमारिये यशुदा लहू गया आ जानी बीमारिये तू ही मेरी बंदगी ते तुयों मेरी जिंदगी तुयो मेरी बंदगी ते तुयो मेरी जिंदगी तुयो मेरे जुन दी वजाए जानी बीमारिये यशुदा लहू गया जानी बीमारिये यशुदा लहू गया मेरे कोल यशु नाम तेरे कोल कीए मेरे कोल यशु नाम तेरे कोल कीए तेरे कोल मौत ता मेरे कोल जिंदगी तेरे कोल मौत ता मेरे कोल जिंदगी मैनू हुण आजाद नू मैनू हुण आजाद नू क
कदी क्यों लौंगी बना जाने बुमारिये यशुदाल हो गया जाने बुमारिये चेते कर दिया मैं तेनू यशु नाम ने हराया सी चेते कर दी मैं तेनू यशु नाम ने हराया सी यशु दे लहू ने तेनू जड़े तो मकाया सी यशु दे लहू ने तेनू जड़े तो मटाया सी मेरियां खुशियां नू रोक के बखा जानी बुमारिये यशु दा लहू गया जानी बुमारिये तू ही मेरी जिंदगी ते तुयो मेरी बंदगी तुयो मेरी जिंदगी ते तुयो मेरी बंदगी तुयो मेरे जून दी बजाए जानी बुमारिये यशु दा लहू गया जानी बुमारिये खुशी दिया आवाजा मेरे कना विच पैन गिया हुण ना मेरे ते सदा दासियां रहन गिया खुशी दिया आवाजा मेरे कना विच पैन गिया हुण ना मेरे ते सदा दासियां रहन गिया मेरियां खुशियां नू रोक के बखा जानी बुमारिये यशुदाल हो गया जानी बुमारिये हालेलुया धन्यवाद प्रभु प्रेज लॉर्ड हालेलुया प्रेज लॉर्ड थैंक यू मिस गॉड ब्लेस यू हालेलुया और अगे मैं एक वर्स पढ़ांगी प्रभु दी व्यवस्था उसकी खुशी है ओ रात दिन उसे विच ही मगन रहंदा है ओ उस रुख वर्गा है जो बगदी नहर दे कंडे उते लगा होया है जो अपने मौसम दे फल दिंदा है जिस दे पत्ते कदी कुमलांदे नहीं जिस दा हर काम सफल हुंदा है हालेलुया परमेश्वर दे नाल जुड़े रहंदे हां रब कोलों आया बंदे आवे तू ता करके करार रब कोलों आया बंदे आवे तू ता करके करार आया बचपन बंदे आवे पै गया खेडा नाल प्यार आया बचपन बंदे आवे पै गया खेडा नाल प्यार रब कोलों आया बंदे आवे तू ता करके करार रब कोलों आया बंदे आवे तू ता करके करार आई जवानी बंदे आवे तेनू चढ़िया हंकार आई जवानी बंदे आवे तेनू चढ़िया हंकार रब कोलों आया बंदे आवे तू ता करके करार रब कोलों आया बंदे आवे तू ता करके करार आया बड़ेपा बंदे आवे देना हड्डियां जवाब आया बड़ेपा बंदे आवे देना हड्डियां जवाब रब कोलों आया बंदे आवे तू ता करके करार रब कोलों आया बंदे आवे तू ता करके करार आया बड़ेपा बंदे आवे हड्डियां देने जवाब आया बड़ेपा बंदे आवे हड्डियां देने जवाब हालेलुया धन्यवाद प्रेज लॉर्ड हालेलुया प्रेज लॉर्ड हां जी थैंक यू मिस जी हालेलुया जी ओके मैं एक वर्स पढूंगी थेसलोनिया दी पर हर समय खुश रहो
लगातार प्रार्थना करो, हर तरह के मौके दे लई धन्नवाद करो, क्योंकि मसीह येशु दी संगत विच होण कारण यही परमेश्वर तुहाडे कोलों चाहुंदा है। हालेलुया, हर वक्त परमेश्वर दे विच खुश रहिए, हर वक्त परमेश्वर दे धन्नवाद करते रहिए, प्रार्थना करते रहिए कि परमेश्वर साडे कोलों यही चाहुंदा है ना, ते परमेश्वर साडे दया करे असीं उहदे इसे तरह फलां च इन्हां फलां विच असीं वधदे जाइए। और अगे असी प्रभु की महिमा वास्ते गीत गावांगे सिस्टर समीना हुणां नाल मिलके। सिस्टर समीना जी ओके आई थिंक शायद वो बिजी है। ओके सिस्टर वफा जी हुणां नाल मिलके गीत गावांगे। ओके प्रेज द लॉर्ड। हाँ जी प्रेज द लॉर्ड जी। अपनी कलीसिया च चलदा फिरदा मौजज़े ओ वंडदा फिरदा, अपनी कलीसिया च चलदा फिरदा मौजज़े ओ वंडदा फिरदा। नाम यसुनु जेड़ा पुकारे, नाम यसुनु जेड़ा पुकारे, अपने लहू दे नाल रंगदा फिरदा, अपनी कलीसिया च चलदा फिरदा मौजज़े ओ वंडदा फिरदा, अपनी कलीसिया च चलदा फिरदा मौजज़े ओ वंडदा फिरदा। याइर दी बेटी नू जिंदा जदों कीता सी, याइर दी बेटी नू जिंदा जदों कीता सी, सॉरी याइर दी बेटी नू जिंदा जदों कीता सी, याइर दी बेटी नू जिंदा जदों कीता सी, केंदे सॉरी नहीं गाया जा रहा, कोई बात नहीं, कोई और गा लो जो आता है आपको। हेलो प्रेज द लॉर्ड। हालेलुया ओके कोई बात नहीं, प्रभु की महिमा, प्रभु की महिमा वास्ते असीं अगे गीत गावांगे। सिस्टर अंजना हुणां नूं मिलके। तेरी हजूरी का बाद सोर से बरसे, तेरी हजूरी का बाद सोर से बरसे, तेरे लहू से खुदावन, तेरे लहू से खुदावन, हर एक दिल भी धुले तेरी हजूरी का बाद जोर से बरसे, खून में तेरे कुदरत है, दिलों को बदलने की ताकत है, खून में तेरे कुदरत है, दिलों को बदलने की ताकत है, तेरे लहू की ये नदियाँ, तेरी लहू की ये नदियाँ सुबह शाम बहे, तेरी हजूरी का बादल जोर से बरसे, तेरी हजूरी का बादल जोर से बरसे, यीशु तू प्यार का दरिया है
और सच्चाई का रास्ता है, यीशु तो प्यार का दरिया है, और सच्चाई का रास्ता है। अब दी जीवन हर एक को, अब दी जीवन हर एक को, तुझसे मुक्त मिले, तेरी हजूरी का बादल जोर से बरसे, तेरी हजूरी का बादल जोर से बरसे। बारिश हो रूहे पाक के, जुम्बिश हो रूहे पाक की, बारिश हो रूहे पाक के, जुम्बिश हो रूहे पाक के, हर एक दिल में है यीशु, हर एक दिल में है यीशु, रूह की आग लगे, तेरी हजूरी का बादल जोर से बरसे, तेरी हजूरी का बादल जोर से बरसे। तेरे लहू से खुदावन, तेरे लहू से खुदावन, हर एक दिल भी दुले, तेरी हजूरी का बादल जोर से बरसे। आमीन, प्रेज द लॉर्ड। Amen. Praise the Lord. Thank you, Sister Ji. God bless you. Hallelujah. Tab tanu aashish deve barke deve. Hallelujah. Anji agge main ek verse padungi. Hallelujah. Ek first Peter di. Tusi Masih nu dekhya nahi hai, par tusi phir vi usnu pyar karde ho. Beshak tusi usnu is samay vi dekh nahi rahe ho, ate ise vishwas de karan ਤੁਸੀ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੁਆਰਾ ਬਿਆਨ ਨਾ ਕੀਤੇ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਮਹਾਨ ਆਨੰਦ ਨਾਲ ਭਰੇ ਹੋਏ ਹੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਦਾ ਫਲ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਅਰਥਾਤ ਆਪਣੀਆਂ ਆਤਮਾਵਾਂ ਦੀ ਮੁਕਤੀ। ਹਾਲੇਲੂਇਆ। ਅਸੀਂ ਖੁਦਾਵੰਦ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਨੀ, ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਭੂ ਯੇਸ਼ੂ ਮਸੀਹ ਨੂੰ ਦੇਖਿਆ ਨੀ, ਪਰ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਆ, ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਆਨੰਦ ਦੇ ਨਾਲ ਭਰ ਦਿੰਦਾ, ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਨਾਲ ਭਰ ਦਿੰਦਾ ਆ। ਔਰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਆ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀਆਂ ਹੀ ਆਤਮਾਵਾਂ ਦੀ ਮੁਕਤੀ ਹੁੰਦੀ ਆ। ਹਾਲੇਲੂਇਆ, ਪ੍ਰੇਜ਼ ਦਾ ਲਾਰਡ। ਔਰ ਇਸੇ ਦਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋਰ ਵੀ ਭਰਦਾ ਜਾਵੇ, ਆਪਣੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾ ਹੋਰ ਵੀ ਭਰਦਾ ਜਾਵੇ। ਔਰ ਅੱਗੇ ਅਸੀਂ ਮੈਂ ਪ੍ਰੇ ਕਰਦੀ ਹਾਂ। ਹਾਲੇਲੂਇਆ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਗੀਤ ਗਾਉਂਗੀ। ਹਾਲੇਲੂਇਆ, ਪ੍ਰੇਜ਼ ਦਾ ਲਾਰਡ। ਧੰਨਵਾਦ ਕੇ ਸਾਥ ਸਤੁਤੀ ਗਾਉਂਗਾ, ਯੇਸ਼ੂ ਮੇਰੇ ਖੁਦਾ, ਉਪਕਾਰ ਤੇਰੇ ਹੈ ਬੇਸ਼ਮਾ, ਕੋਟਿ ਕੋਟਿ ਸਤੁਤੀ ਧੰਨਵਾਦ, ਧੰਨਵਾਦ ਕੇ ਸਾਥ ਸਤੁਤੀ ਗਾਉਂਗਾ, ਯੇਸ਼ੂ ਮੇਰੇ ਖੁਦਾ, ਉਪਕਾਰ ਤੇਰੇ ਹੈ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ, ਕੋਟੀ ਕੋਟੀ ਸਤੁਤੀ ਧੰਨਵਾਦ, ਜੋਗਤਾਂ ਸੇ ਬੜ ਕੇ ਦਿਆ ਹੈ ਆਪਣੀ ਦਿਆ ਸੇ ਤੂਨੇ ਮੁਝੇ, ਜੋਗਤਾਂ ਸੇ ਬੜ ਕੇ ਦਿਆ ਹੈ ਆਪਣੀ ਦਿਆ ਸੇ ਤੂਨੇ ਮੁਝੇ, ਮਾਂਗਣੇ ਸੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਿਲਾ ਮੁਝੇ,
आभारी हूँ प्रभु मैं, मांगने से ज्यादा मिला मुझे, आभारी हूँ प्रभु मैं, धन्यवाद के साथ स्तुति गाऊंगा यीशु मेरे खुदा, उपकार तेरे हैं बेशुमार, कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद। हालेलुया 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 हालेलुया, प्रेज लॉर्ड प्रेज लॉर्ड प्रेज लॉर्ड प्रेज लॉर्ड प्रेज लॉर्ड, थैंक यू जीसस थैंक यू जीसस थैंक यू जीसस लॉर्ड, खुदावंद तारीफ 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 लॉर्ड जीसस, खुदावंद धन्यवाद लॉर्ड जीसस, हालेलुया हालेलुया हालेलुया, खुदावंद हर वक्त मेहमा दे बड़ाई दे जो खुदावंद धन्यवाद लॉर्ड जीसस, हालेलुया हालेलुया जीसस, खुदावंद साडे मंगर तो भी खुदावंद सानू ज्यादा दिंदा लॉर्ड जीसस, तेरी ते दया महान है खुदावंद लॉर्ड जीसस, हालेलुया खुदावंद साडा महान खुदा लॉर्ड जीसस ते धन्यवाद करदे लॉर्ड, हालेलुया प्रेज लॉर्ड प्रेज लॉर्ड प्रेज लॉर्ड प्रेज लॉर्ड, हालेलुया लॉर्ड जीसस ते तारीफ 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 खुदावन लॉर्ड जीसस, हालेलुया लॉर्ड जीसस, खुदावन अस्ती अगे जो भी खुदावन लॉर्ड जीसस वचन पढ़ जा रहे खुदावन लॉर्ड जीसस, साडे हर एक नाल गलबात करनी है लॉर्ड जीसस, हालेलुया खुदावन हर एक दे दिल नु खुदावन लॉर्ड जीसस तू छू लॉर्ड जीसस, हालेलुया खुदावन तू अपने हर एक नु खुदावन प्यार शांति ते आनंद दे नाल भर दियो लॉर्ड जीसस, हालेलुया यस लॉर्ड जीसस, खुदावन लॉर्ड जीसस खुदावन लॉर्ड जीसस खुशी दी लहर खुदावन हर एक दे दिलां च फुट पैणा लॉर्ड जीसस, हालेलुया यस लॉर्ड, खुदावन लॉर्ड जीसस खुदावन सानू अपनी शक्ति दे नाल अपने प्यार दे नाल खुदावन शांति दे नाल भर दियो लॉर्ड जीसस, हालेलुया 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 हालेलुया, प्रेज लॉर्ड प्रेज लॉर्ड प्रेज लॉर्ड प्रेज लॉर्ड, थैंक यू जीसस थैंक यू जीसस थैंक यू जीसस थैंक यू जीसस लॉर्ड, खुदावन दे तारीफ होवे तेरा धन्यवाद होवे लॉर्ड जीसस, हालेलुया खुदावन तेरा धन्यवाद, खुदावन तेरी मौजूदगी साडे विच कर रहे लॉर्ड जीसस तेरा धन्यवाद, खुदावन लॉर्ड जीसस हालेलुया, खुदावन तेरी प्यार तेरी मोहब्बत वास्ते खुदावन तेरा धन्यवाद लॉर्ड जीसस, हालेलुया हालेलुया हालेलुया, थैंक यू जीसस थैंक यू जीसस थैंक यू लॉर्ड, खुदावन तेरी तारीफ होवे खुदावन धन्यवाद हो खुदावन लॉर्ड जीसस, खुदावन इस ग्रुप ने हर एक मेंबर नु खुदावन दे लहू च छुपा दिने ओ लॉर्ड जीसस, खुदावन अगे असीं जो भी वचन पढ़िए खुदावन तू सानू अगे अगवाई करनी तू साडी मदद करनी खुदावन सानू समझ देनी बुद्धि देनी ओ लॉर्ड जीसस, हालेलुया हालेलुया हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड, थैंक यू जीसस लॉर्ड, खुदावन तेरी तारीफ होवे तेरा धन्यवाद होवे खुदावन, असीं जो भी मंगिया खुदावन पा लिया लॉर्ड जीसस, ते प्यार ते बितना च मंग लैंदे आ, आमीन खुदावंद अपने नाम अपने सलाल के लिए कसरत से इस्तेमाल करता रहे और खुदावंद का हाथ हमेशा आपके ऊपर पड़ा रहे आपकी फैमिली के ऊपर, God bless you. हम पानी और रोटी के लिए पहले दुआ करते हैं, जिन्होंने भी रखा हुआ है अपने पास रोटी और पानी वो उसको पूरे ईमान से लें, जिन्होंने नहीं भी रखा वो कम से कम पानी जो है ला के अपने पास वो ले सकते हैं, हम छोटी सी दुआ करेंगे। हालेलुया हालेलुया हालेलुया, खुदावंद तेरा शुक्र हो, खुदावंद तेरी तारीफ हो कि खुदावंद यहाँ पे तू मौजूद है, खुदावंद तेरा तख्त हमारे दरमियान लगा हुआ है, खुदावंद तू हमारे दरमियान खुदावंद उतरा हुआ है, खुदावंद तेरी हुजूरी तेरा मसा हमारे दरमियान है हमारे ऊपर है, खुदावंद हम तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद इस रोटी के लिए इस पानी के लिए खुदावंद जो तेरे बदन में जो तेरे लहू में तब्दील हो गया है, खुदावंद हम इसके लिए खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं कि खुदावंद के बदन जो था खुदावंद तूने हमारे लिए तोड़ा, खुदावंद खुदा जो लहू था खुदावंद तूने हमारे लिए बहाया हमारी शफा के लिए हमारी खुशहाली के लिए बहाली के लिए आजादी के लिए खुदावंद खुदा रूहानी बरकतों के लिए जिस्मानी बरकतों के लिए खुदावंद यसु खुदावंद शफा के लिए खुदावंद तूने इस लहू को बहाया, खुदावंद हम तेरा शुक्र करते हैं कि खुदावंद जब जब हम इसको
लेते हैं खुदावंद हमारे अंदर से, हमारे घरों से, सारी लानते, वो सारी बीमारियां, वो सारी मुश्किलें, वो सारी परेशानियां खुदावंद खुदा तेरे यस्सु नाम से, तेरे लहू से वो हमारे अंदर से निकलती जाती हैं। और खुदावंद हम तेरे इस बदन को लेते हुए, तेरे इस लहू को लेते हुए हम तेरी तरह खुदावंद खुदा पाक और साफ हो रहे हैं खुदावंद खुदा। हमारे अंदर से वो गंदी आदतें, वो गंदी गलीज खुदावंद खुदा जिनसे तुझे नफरत है, वो सारी गंदी आदतें, वो सारी गंदी बातें हमारे अंदर से निकल रही है। हमारा ईमान है कि खुदावंद तू हमें पाक और साफ करे, तो खुदावंद हमें रूहानी शिफा दे रहा है, तो हमें जिस्मानी शिफा दे रहा है। हम तुझ पे ईमान रखते हैं खुदावंद खुदा, और पूरे ईमान से इस रोटी को लेते हैं और खुदावंद इस लहू को पीते हैं खुदावंद, जो तूने हमारे खुशहाली के लिए, बहाली के लिए, आजादी के लिए खुदावंद खुदा बहाया। खुदावंद खुदा हमारे बदनों के अंदर से सारी कमजोरियां जो हैं वो दूर हो रही हैं खुदावंद, हम तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद यीशु। हम तेरे लहू बहाने के लिए खुदावंद, तेरे कोड़े खाने के लिए खुदावंद हम तेरा शुक्र करते हैं। उन सारी गंदी खुदावंद खुदा गलीज जो तुझे पसंद नहीं है खुदावंद खुदा, हमारी बातें जो नकम्मी बातें हमारे मुँह से निकलती हैं, जिनसे खुदावंद तुझे नफरत है खुदावंद खुदा, तो खुदावंद इस रोटी के वसीला से, इस पानी के वसीला से खुदावंद, इस लहू के वसीला से वो सारी गंदगी, वो सारी नाराजगी यीशु के नाम से हमारे अंदर से निकलती जाए खुदावंद खुदा। और खुदावंद हम रोज बरोज तुझ में कुवत, तुझ में ताकत खुदावंद, तुझ में जोर पकड़ते जाए खुदावंद खुदा, रोज बरोज तुझ में पाक बनते जाए, तुझ में पैवस्त होते जाए खुदावंद खुदा, यीशु के नाम से खुदावंद खुदा। वो सारी बदी की कुवतें खुदावंद जो तुझ में बढ़ने से हमें रोकती हैं, उन सारी बदी की कुवतों को इस ग्रुप के अंदर से खुदावंद, अपनी जिंदगियों के अंदर से, अपने घरों के अंदर से, अपने रूह बदन जान के अंदर से यीशु के नाम से निकल जाने का हुक्म देती हूँ खुदावंद। तेरा मुकम्मल कंट्रोल अपने रूह बदन और जान पे, सोचो ख्यालों पे मांग लेती हूँ यीशु के नाम से, है कि बदन खुदावंद खुदा हम पेश करते हैं खुदावंद, जिस तरह तेरा कलाम फरमाता है कि तुझे पसंद है कि हम अपने बदनों को ऐसी कुर्बानी होने के लिए पेश करें जो तेरी नजर में पसंदीदा है खुदावंद खुदा। हम अपने बदनों को खुदावंद उंडेल देते हैं तेरी हुजूरी में, तेरे तख्त के सामने खुदावंद, तू ले हमारे बदनों को और इस्तेमाल कर खुदावंद जिस तरह तू चाहता है खुदावंद, हमारे बदनों को ले खुदावंद, हमारी अपनी कोई मर्जी ना चले, जिस तरह खुदावंद तूने अपने बाप की कामिल मर्जी को पूरा किया खुदावंद, वही फजल हमें भी दे ताकि हम अपने बाप की कामिल मर्जी को पूरा करें, वो परफेक्ट विल जो खुदावंद खुदा बाप की मर्जी है खुदावंद, उसको इस जमीन पे रहते हुए हम पूरा करें, उसके हुक्मों पे अमल करते हुए खुदावंद खुदा पाकीज़गी की तरफ बढ़ते जाएं खुदावंद खुदा, क्योंकि तेरा कलाम फरमाता है कि पाक बनो क्योंकि तुम्हारा बुलाने वाला पाक है खुदावंद। हम उस तरह से पाक बनते जाएं खुदावंद, ताकि जब यीशु तू आए तो खुदावंद हम हवा में उड़ कर तेरा इस्तकबाल करने वाले, उस पाक दामन कमवारी की माने बना दे, कोई दाग, कोई धब्बा, कोई झुरी हमारे बदनों पे ना रहे यीशु के नाम से खुदावंद खुदा। हम उस हमारा जो लिबास है वो शाइनिंग हो खुदावंद खुदा, उस महीन कतानी लिबास की तरह खुदावंद खुदा हो, जिसको खुदावंद खुदा जिस दोलन को तू लेने आ रहा है खुदावंद, एक एक को एक एक को तैयार कर खुदावंद खुदा, जहाँ कहीं भी कोई कमजोर है, कोई खुदावंद खुदा किसी भी तरह से किसी ऐसी इल्लत में फंसा हुआ, लत में फंसा हुआ है खुदावंद खुदा, झूठ की खुदावंद, गुस्से की, नशे की खुदावंद खुदा, बदगोइयों की, किसी भी तरह से हम किसी तरह से फंसे हुए हैं, अबलीस ने हमें जकड़ा हुआ है खुदावंद खुदा, बंधनों में बांधा हुआ है, जंजीरों में बांधा हुआ है, यीशु के नाम से आज वो सारी जंजीरें टूट जाए, आज वो सारी डोरियां हमारे रूह बदन और जान से टूट जाए यीशु के नाम से। जब हम इस रोटी को लें तो खुदावंद हमारे अंदर तब्दीली आ जाए खुदावंद खुदा, हमारे बदनों के अंदर, हमारी रूह के अंदर, बदन के अंदर, जान के अंदर खुदावंद खुदा बहाली आ जाए, आजादी आ जाए, सारी डोरियां टूट जाए यीशु के नाम से खुदावंद, वो सारी जंजीरें आज खुदावंद खुदा खुल जाए, वो सारी बेड़ियां जो उसने हमारे हाथों में, पांव में पहनाई है
यीशु के नाम से वो सारी बेड़ियां खुल जाएंगी यीशु के नाम से, यीशु के और खुदा खुदा हम तुझ में गहरे होते जाएं, तुझ में पैवस्त होते जाएं खुदा खुदा, जिस तरह खुदा तूने फरमाया कि जो डाली मुझसे जुड़ी रहेगी वो फल लेके आएगी, खुदा हम तुझ में जुड़ जाएं ताकि खुदा हम पुरानी इंसानियत हमारी अंदर से निकल जाए और खुदा यीशु हम तेरी मानित बनते जाएं खुदा खुदा, हम रोज बरोज खुदा हमारे ऊपर से फल खुदा खुदा तुझे नजर आए खुदा खुदा, हम उस अंजीर के दरख्त की तरह ना हो जिसको तूने लानत की थी खुदा खुदा, और जिसको काटने का उस जिस दरख्त को तूने हुक्म दिया था खुदा खुदा, हम उसकी मानत नहीं खुदा, हमारे ऊपर बहुत सब फल लाए खुदा खुदा यीशु के नाम से खुदा खुदा, खुदा मोहब्बत आ जाए, प्यार आ जाए, खुशी आ जाए, शादमानी आ जाए, तहम्मुल आ जाए यीशु के नाम से खुदा खुदा, मेहरबानी आ जाए खुदा हमारे अंदर, वो रूह के फलों से खुदा तू हमें भर दे, वो लबा लब हम हमारा प्याला जो है लबरेज हो जाए खुदा खुदा, ताकि हमारे वसीला से दूसरे लोगों को भी बरकत मिले खुदा, हमारे वसीला से और रूहें बच जाए यीशु के नाम से, एक एक के ऊपर, बच्चों के ऊपर, बड़ों के ऊपर, बूढ़ों के ऊपर खुदा, सबके ऊपर खुदा तेरा गहरा मसा, तेरी गहरी हुजूरी मांग लेती हूँ आज अपने तख्त से, वो आग भेजना जो हमारी सारी नाराजगी को भस्म कर दे, और हमारे दिलों में वो तेरी पाक आग लग जाए यीशु के नाम से, जिस तरह तूने करवाया कि ये आग जो है कुर्बान का से कभी बुझने ना पाए, यीशु के नाम से हमारे दिलों में वो आग लगती रहे, वो हमारी हड्डियों को जलाती रहे तेरा कलाम, वो आग खुदा खुदा हम दूसरों में ट्रांसफर करते रहे यीशु के नाम से खुदा खुदा, आज खुदा खुदा जब हम इस रोटी को लें, इस पानी को लें, इस लहू को लें, तो खुदा हमारे अंदर से सारी गंदगी नापाकी यीशु के नाम से खत्म हो जाए खुदा खुदा, वो सारी ऐसी जो बदरूहें हैं, ऐसी जो गंदी नापाक रूहें हैं खुदा खुदा, जो हमें गंदा बना रही है, जो नापाक कर रही है, यीशु के नाम से उनके सारे मंसूबे भस्म हो जाए, वो बर्बाद हो जाए, उनका सत्यानाश हो जाए हमारी जिंदगी से खुदा खुदा, यीशु के नाम से खुदा खुदा, और हम पाक बनते जाए खुदा, हमारी सोचे हमारे ख्याल खुदा तेरी मानित बनते जाए यीशु के नाम से खुदा, इस दुआ को बड़े ही ईमान और भरोसे और तवक्कल से मांगते और पा लेते हैं, आमीन आमीन आमीन, प्रेज अल्लाह, ईमान से इस पानी को पिए, और जो कि अब खुदा यीशु मसीह का लहू बन गया है, और ईमान से खाए, क्योंकि ईमान ही के वसीला से सब कुछ हो सकता है, अगर ईमान नहीं है तो कुछ भी नहीं हो सकता, तो ईमान से लो, आज हम इस्तिश्ना 31 बाब, और जो कल हमने आयतें पढ़ी थी वो ही उन्हीं पे बात करेंगे, क्योंकि हमने 8 आयत तक पढ़ा था और वो मुकम्मल नहीं हुआ था, तो आज उसी पे हम बात करेंगे जी। हमारे साथ वफा है रीडिंग में और अंजना है, है ना जी, कहाँ से पढ़ना है? मैं कह रही हूँ कि कल हमारी बात नहीं हुई थी, तो हमने मेरा ख्याल 4 आयत तक की बात की थी, तो हम 5 आयत से दोबारा 8 आयत तक ही पढ़ेंगे, क्योंकि मुझे लगता है आज भी आगे नहीं हम बात कर सकेंगे, तो 8 आयत तक ही पढ़ेंगे, ठीक है? इस्तिश्ना की किताब उसका 31 बाब उसकी 5-8 आयत, और खुदावन उनको तुमसे शिकस्त दिलाएगा, और तुम उनसे उन सब हुक्मों के मुताबिक पेश आना जो मैंने तुमको दिए हैं, तू मजबूत हो जा और हौसला रख, मत डर और ना उनसे खौफ खा, क्योंकि खुदावन तेरा खुदा खुद ही तेरे साथ जाता है, वो तुझसे दस्तबरदार नहीं होगा और वो ना तुझको छोड़ेगा। फिर मूसा ने यशवा को बुलाकर सब इसराइलियों के सामने उससे कहा कि तुम मजबूत हो जा और हौसला रख, क्योंकि तू इस कौम के साथ उस मुल्क में जाएगा जिसको खुदावन ने उनके बाप दादा से कसम खाकर देने को कहा था, और तू उनको उसका वारिस बनाएगा, और खुदावन ही तेरे आगे आगे चलेगा, वो तेरे साथ रहेगा, वो तुझसे दस्तबरदार ना होगा, ना तुझे छोड़ेगा, सो तू खौफ ना कर और बेदिल ना हो, आमीन आमीन।
आमीन। गॉड ब्लेस यू, खुदावंद आपको बरकत दे, खुदावंद का मसा आपके ऊपर हमेशा ठहरा रहे और खुदावंद अपने परों में छुपा के रखे, कोई भी इबलीसी कुव्वत आपको छूने ना पाए, यीशु के नाम से। गॉड ब्लेस यू। इसमें कल हमने थोड़ा सा सीखा था कि जैसे मूसा जो था, खुदावंद का बहुत बड़ा लीडर है, हम सबको ही पता है, पूरी बाइबल में हमें मिलता है, तो वो बड़े कह लूँ जाहो जलाल से, करमात से बड़े खुदावंद ने उसको इस्तेमाल किया, और वो जो इसराइली थे उनको मिस्र से निकाल के लाया खुदावंद के जोर से, खुदावंद के ताकत से, है ना। लेकिन वो उनको आगे जब उसमें दाखिल होना है, यर्दन के पार जाना है, मुल्के कनान में दाखिल होना है, तो खुदावंद ने उसको कहा कि तू आगे नहीं ले के जा सकता बनी इसराइल कौम को, बल्कि तेरा टाइम जो है वो आ गया है, है ना, और अब तू यशुआ को जो है वो मसा कर, वो आगे लेके जाएगा। और हमने पीछे चैप्टर में यानी ये स्तुतियां की किताब में सीखा था कि यशुआ को, सॉरी मूसा को क्यों खुदावंद आगे मुल्के कनान में नहीं लेके गया था, है ना, कि उसने खुदावंद का यकीन नहीं किया जब उसने उस चट्टान पे, खुदावंद ने कहा था कि एक बार जाके मारना, और उसने दो बार मारा था, और इस तरह भी हम कह सकते हैं कि उसमें लिखा हुआ कि उसने खुदावंद के नाम को जलाल नहीं दिया था मूसा ने, और ये बात खुदावंद को पसंद नहीं आई थी। उसने कहा था कि हम जैसे हारून और मूसा ने ये किया या इस तरह, तो वो मुल्के कनान में दाखिल नहीं हो सका था, है ना। तो ये थोड़ा सा पीछे हमने सीखा था। तो इस तरह हमने कल थोड़ी सी बात की थी कि हमें बहुत बड़े बड़े ऐसे, जैसे कह लें कई दफा जहाँ हम चर्चिस में जा रहे हैं या खुदा के बड़े खादम, बड़े जो लीडर हैं, हम उनको समझते हैं, लेकिन कई दफा होता है कि उनकी कॉलिंग जो है वो न्यू यरूशलम में जाने की नहीं होती, मुल्के कनान में जाने की नहीं होती, है ना। तो इसलिए हम जिनकी ये कॉलिंग है, जो जिनकी बुलाहट है कि हम उस नए यरूशलम में जाएं जहाँ पे खुदावंद यीशु मसीह ने वादा किया है कि जहाँ मैं हूँ वहाँ तुम भी हो, हम सब की जो कॉलिंग है वो ये है। लेकिन कुछ लोग जो हैं या कुछ कलीसियाँ या कुछ पास्टर जो हैं वो हमें मिस्र से निकाल के ले आते हैं यानी हम पे रहम होता है, हम पे तर्स होता है, और यानी हम खुदावंद यीशु मसीह को कबूल करते हैं, हमें मुक्ति मिल जाती है, निजात मिल जाती है, है ना। और कई दफा होता है कि हम पानी का बपतिस्मा भी ले लेते हैं, पाखरू का भी बपतिस्मा हो जाता है, वो कलीसिया जो है मैं कहूंगी कि यहाँ तक एक कलाम के भेद जो है वो खोलते हैं। लेकिन किस तरह से पाकीजगी में चलना है, किस तरह खुदावंद के हुक्मों पे चलना है कि हम उस पाक तरीन मकाम में पहुंच सके, है ना, वो एक जो ठोस गजा है, जो खुदा के गहरे भेद हैं, गहरे मकाशफे हैं, वो हमारे ऊपर नहीं खोलते वो कलीसियाएं या वो जो पास्टर हैं, खुदा के खादम जो लीडर जो हैं तो हम क्या हैं, वो उसी जैसे कह लें मिस्र में से निकले हैं, और जैसे ये बियाबान में, जैसे रोबन का कबीला, जद का कबीला जो था वो उस यर्दन के उस पार ही रह गया था, हमने ये पीछे पड़ा हुआ है ना, और वो मुल्के कनान में नहीं दाखिल हुए थे, और मूसा भी था यर्दन के इसी पार रहा था और वो मुल्के कनान में दाखिल नहीं हुआ था, है ना। तो जैसे हमने पीछे सारी जो मिस्र से जब खुदावंद जो है मूसा खुदावंद का बंदा इसराइलियों को निकाल के लाया, तो हम देखते हैं कि तब भी बड़ी मुश्किल से फिरौन, आप सबको ही याद होगा, है ना, हमने पीछे सारा पढ़ा हुआ कि वो जाने नहीं दे रहा था, वो निकलने नहीं दे रहा था मिस्र में से। तो इसी तरह वहां पे भी एक किस्म की कह लें जंगे लड़ी, वहां पे भी
उसमें से मुश्किलों में से गुजरे कि प्लीज हमें पीछे को खींचता है, वो खुदा की तरफ हमें जाने नहीं देता, बढ़ने नहीं देता। तो बियाबान में भी यानी मूसा ने बनी इसराइल ने क्या की थी, एक किस्म का कह लें इन कौमों से जंगे लड़ी थी, पीछे हमने पढ़ा मोरियों से, अमालेकियों से, और ये जो दो बादशाह का जिनका हम आज की इसमें फिर पढ़ते हैं सहून और औज जो थे, इनसे उन्होंने जंगे लड़ी थी और इनके ऊपर फतह पाई थी, है ना। तो ये सारा कुछ बियाबान में हुआ था, यानी अभी वो यर्दन के पार नहीं गए, मुल्के कनान में नहीं गए। तो यहाँ पे भी बियाबानी सफर भी कोई आसान नहीं था, यहाँ पे भी जंगे लड़नी पड़ी थी, यहाँ पे भी इब्लीस उनको, आप सबको ही याद होगा कि जब इसराइली कौम पे मुश्किलें आई, परेशानियां आई, जहाँ पानी नहीं था या रोटी की वजह से भी वो खुदा उनके सामने उन्होंने शिकायत की कि वो मना से तंग पड़ गए थे, वो गोश्त उन्होंने मांगा, है ना, तो वो पीछे जाना चाहते थे, है ना। तो यहाँ पे भी आना यानी मिस्र से निकल के बियाबान में जब उनका सफर था, तो ये भी कोई आसान नहीं था, है ना। तो यहाँ पे भी जंगे लड़ी, लेकिन आज जो मतलब मेरे दिल का टच की कि उसमें भी बड़ी मुश्किलें थी, परेशानियां थी, मिस्र से निकलना भी कोई आसान नहीं था। बियाबान में भी कई दफा सांप आ गए, वबाएं ऐसी आ गई, है ना, कि वो रास्ते में ही हलाक हो गए लोग जो थे बनी इसराइल कौम, है ना। लेकिन अब हम देखेंगे कि जब यशवा ने आगे लेके जाना है मुल्के कनान की तरफ, जैसे अब जब उन्होंने यर्दन पार करना है, अभी तक उन्होंने यर्दन पार नहीं किया, वहां तक हम पहुंचे हैं, है ना। लेकिन जब उन्होंने यर्दन पार किया था, तब भी क्या किया था, पहले उन्होंने वो जो यरू था, वो शहर जो था, वहां पे उनकी कह लें जंग हुई थी, या वहां पे भी उन्होंने और उसके बाद भी जंगे जो थी हो रही थी। तो आज जो मेरे दिल को एक जो बात थी वो टच की कि हम जब मिस्र में से निकलते हैं, तब भी जो मसीही जिंदगी है यानी दुनिया में से निकाल के खुदावंद हम जब उसमें लेके आता है मसीहियत में, खुदावंद यीशु मसीह में उसके साथ चलना शुरू होते हैं, तो तब भी मुश्किलें बहुत हैं। लेकिन जब हम यर्दन पार कर लेते हैं या मुल्के कनान की तरफ हमारी जो सफर है शुरू, बेशक ये भी सफर उसी तरफ था, मुल्के कनान की तरफ था ना, लेकिन जब हम यर्दन पार करते हैं या उस मुल्के कनान में दाखिल हो जाते हैं, हमने पानी का बपतिस्मा ले लिया है, पाकरू का बपतिस्मा ले लिया है, हम पाकीज़गी में होलीनेस में चलना शुरू हो गए हैं, ये भेद भी हम हमारे ऊपर खुलना शुरू हो गए हैं, तो तब भी जो कह लें कि जंगे जो हैं वो हमें लड़नी पड़ती हैं, वो आसानी से जो शैतान है, जो इब्लीस है, जो हमारा दुश्मन है, वो हमें जाने नहीं देता, उस तक तक जाने नहीं देता, मुल्के कनान में, न्यू यरूशलम में हमें जाने नहीं देता। तो जंगे जो हैं तब भी हमें लड़नी पड़ती हैं, है ना, पहले भी लड़ी हैं और तब भी हम जो हैं जंगे, जब हम न्यू यरूशलम की तरफ यानी उस गर्दन का हमने थोड़ा सीखा था कि जैसे यहाँ पे क्या होता है, जब पानी का बपतिस्मा लेते हैं, जब पाकरू का बपतिस्मा लेते हैं ना, तो यहाँ पे जब हम बपतिस्मा ये निकलेंगे, तो पुरानी हमारी इंसानियत जो है, जब यर्दन पार किया था तो अब सबको याद होगा कि अहद का संदूक लेके जो लावी थे वो चले थे आगे आगे, तो हमारी जो पुरानी इंसानियत है जैसे पहले वो वहीं पे रहते, और तब हमारे क्या थे, दिल की तख्तियों पे जो हुक्म थे वो लिखे गए थे। पहले क्या था, जो पत्थर की तख्तियां थी उस पे लिखे गए थे, लेकिन जब हम आगे बढ़ते जाते हैं, जब पाकरू का बपतिस्मा होता है, तो हमारे दिल की तख्तियों पे खुदावंद के जो हुक्म हैं वो लिखे जाते हैं, है ना। तो यहाँ से भी जब आगे जाना है तो आगे जंगे जो हैं होनी है, जंग जो है तब तक नहीं खत्म होनी जब तक खुदावंद यीशु मसीह आके हमें ले नहीं जाते, है ना, जब तक हम उसमें दाखिल नहीं हो जाते न्यू यरूशलम में, जब तक जमीन पे हैं हमारी जंगे जो हैं वो होती है। तो ये इसमें एक बात जो थी मुझे अच्छी लगी कि खुदावन ने अब जो क्या है
मूसा को खिदमत जो थी उसकी यहीं पे खत्म होगी यरदन के उस पार। अब जब यरू में दाखिल होना है या मुल्के कनान में दाखिल होना है तो आगे जो खिदमत है वो यशवा की है, और खुदावन ने कहा उसको कि अब तू इसको मसा कर, अब ये मुल्के कनान में मेरे लोगों को लेके जाएगा, है ना। और अगर हम रूहानी तौर पे देखें तो जो यशवा है वो पाक रूह को पेश करता है, कि जैसे खुदावन यीशु मसीह जब आसमान पे उठाए जाने वाले थे तो खुदावन ने कहा, खुदावन यीशु मसीह ने, कि मैं तुम्हें मददगार दूंगा, है ना, वो तुम्हें तैयार करेगा, वो तुम्हारी मदद करेगा। तो इसलिए रूहानी तौर पे जो यशवा है वो खुदावन पाक रूह को पेश करता है ना। तो अब जो है हम रूहानी तौर पे हमें खुदावन जो पाक रूह है वो तैयार कर रहा है, वो उस न्यू यरूशलम की तरफ हमें लेके जा रहा है। तो इसलिए यहाँ पे भी हम देखते हैं कि मूसा की जो खिदमत थी वो यहाँ पे खत्म हुई और आगे यशवा की जो खिदमत है वो शुरू हुई थी, और मूसा ने यशवा को जो था मसा किया, यशवा को जो बनी इसराइल है कौम जो थी यानी यशवा के हवाले किया, और खुदावन ने कहा कि मैं तुम्हारे आगे आगे चलूंगा। खुदावन जो है असल में तो हमारा वही रहनुमा है, वही जैसे पहले सब कुछ कर रहा है, लेकिन खुदावन ने यशवा को जो था हमारा यानी उस बनी इसराइल कौम का लीडर जो था बनाया। तो अब हमें जो है खुदावन यीशु मसीह ने कहा कि मैं तुम्हें यतीम ना छोड़ूंगा बल्कि क्या करूंगा, एक मददगार दूंगा, है ना। तो इसी तरह मूसा ने किया कि खुदावन ने कहा कि तू आगे नहीं जाएगा, अब यशवा को जो था मसा कर। तो इसलिए ये जो एक बात थी कि ये जो जंगे जो हैं वो जब हम न्यू यरूशलम की तरफ जाते हैं तब भी हमें लड़नी पड़ती हैं। अगर जो थोड़े नए हैं उनके लिए मैं बताना चाहती हूँ थोड़ा सा, जैसे कहला कि जब हम मसीह में आते हैं तो खुदा यीशु मसीह के जरिए क्या है, हम इस जो कह लें मुल्क कनान है, जो कि इस सूरत में मैं कह सकती हूँ ना कि खुदावन जो है हमें इसमें दाखिल कर लेता है। ये जैसे जो खैमा इज्तमा बना था तो ये दरवाजा जो है वो, सॉरी मुझे वो पिक्चर नहीं मिली, जिस कि खुदावन यीशु मसीह के जरिए हम मुल्क कनान में या इस खैमा इज्तमा में दाखिल हो गए हैं, है ना। ये दरवाजा शायद आप सबको नजर आ रहा हो, ये दरवाजा है, और दरवाजा कौन है, खुदावन यीशु मसीह है। खुदावन यीशु मसीह के जरिए हम इसमें दाखिल हो गए, लेकिन आगे जो है ये जैसे आपको ये बेदी जो है या कुर्बान का जो है नजर आ रही है ना, तो यानी हम क्या करते हैं अपने गुनाहों की जैसे कहले तौबा करते हैं, माफी मांगते हैं, और ये शायद आपको नजर आ रहा है ना। और फिर यहाँ पे हम देख रहे हैं कि यानी हमने तौबा की, अपने गुनाहों की माफी मांगी, है ना, खुदावन ने हमें क्या किया, अपने खून से धो के पाक और साफ किया, है ना, और हम इसमें दाखिल हो गए। ये जो खैमा इज्तमा बना हुआ है इसको असल में रूहानी तौर पे नई जमीन कहते हैं। तो हम इसमें दाखिल हो जाते हैं खुदा यीशु मसीह के जरिए, उस पे ईमान लाने की वजह से, उस पे जो यानी उसके वसीले से हमने निजात पाई, मुक्ति पाई। तो आगे जैसे ये काहिन जो था ये यहाँ पे क्या कहते हैं हाथ धोया करता था और कुर्बानियां दिया करता था, है ना, तो उसने यानी पानी के, ये पानी के बपतिस्मे को शो करता है ना। और फिर यहाँ पे आपको इसमें वक्त नहीं नजर आ रहा है, मैं तस्वीर भूल गई सॉरी, तो यहाँ पे ये सींग जैसा बना हुआ है, ये खैमा इज्तमा का जो अंदर का जो पाक मकाम है यहाँ पे सींग बना हुआ है, ठहरे में ढूंढती हूँ शायद मिली जाए। तो वहां पे सींग बना हुआ है जो के शो करता है पाक रूह के बपतिस्मे को, है ना। तो हम जब पानी का बपतिस्मा लेते हैं, पाक रूह का बपतिस्मा लेते हैं, तो असल में क्या होता है कि हम
सॉरी पहले मेरे ज़हन में नहीं था. हाँ जी ये तो हम गुनाहों की माफी मिलती है खुदा यीशु मसीह के जरिए, तो हम ये नई जमीन में दाखिल हो गए हैं, है ना. और खुदा यीशु मसीह ने हमारी खातिर कुर्बानी दी, खुदा यीशु मसीह ने हमारे सारे जो हमारे सारे गुनाह जो थे अपने ऊपर ले लिए, है ना. उसने हमारी खातिर इस कुर्बान गाह के ऊपर कुर्बानी जो थी दी, उस कुर्बानी के वसीला से हमने निजात पाई, हमने मुक्ति पाई, है ना. और फिर हम पानी का बपतिस्मा लेते हैं तो हम क्या हैं, हमारे जो धुल जाते हैं जो क्या कहते हैं पाप जो हैं, जो गुनाह हैं. और फिर हम यहाँ पे ये देख रहे हैं, आप सब कुछ नजर आ रहा हो, ये सींग सा नजर आ रहा है, ये पाखरू के बपतिस्मे को शो करता है, है ना. तो ये हमने ले लिया, लेकिन ये आप देखें कि ये सब कुछ कहाँ पे हो रहा है, ये नई जमीन के ऊपर ये सब कुछ हो रहा है. अभी तक हम सिर्फ जिन्होंने पानी का बपतिस्मा लिया, जिन्होंने पाखरू का, जिनको बपतिस्मा हो गया है, वो नई जमीन में है. हम उसमें पढ़ते हैं मकाशवा की किताब में, अंजना आप निकालना वो जी. मकाशवा मेरा ख्याल 21 बाप है, है ना, जिसमें पहली जो आयत है कि नया, फिर नया जमीन नई आसमान, है ना. हाँ जी, फर्स्ट वर्स. हाँ जी. ता मैं नवा आकाश अते नवी धरती वेखी, क्यों जो पहला आकाश अते पहली धरती जांदी रही अते हुण अगाह नु समुंदर है ही नहीं. हाँ जी. नेक्स्ट में पढ़ना तो नहीं, तो यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं कि ये नई जमीन नया आसमान है, जो नए सिरे से पैदा होते हैं, पानी का बपतिस्मा लेते हैं और पाखरू का बपतिस्मा होता है, वो अभी नई जमीन में ही है. लेकिन जब वो जैसे कह लो पाकीज़गी में और खुदा के हुक्मों पे उस तरह से चलना शुरू करते हैं और खुदावंद में रोज बरोज रोज बरोज पाक होते जाते हैं, पैवस्त होते जाते हैं, वो उस मकाम में पहुंचेंगे जहां पे जो के पाक तरीन मकाम है. तो इसलिए पाक तरीन मकाम में पहुंचने के लिए जिसको नया यरूशलम कहा जाता है, एक मिनट सॉरी, वहां पे जाने के लिए, जहां अभी तक हमने देखा कि जो मूसा था वो यहां तक लेके आया था, ये नई जमीन में लेके आया था. जो मूसा था, खुदा उनका जो बंदा था, खुदा उनका जो कादम था, वो नई जमीन में लोगों को लेके आया था. लेकिन अब नए यरूशलम में दाखिल होना है जो के सॉरी आज मैंने वो ना, क्योंकि मेरे जेन में नहीं थे ये, अभी जैसे कह लें कि मैं कहूंगी कि खुदा ने गाइड किया, तो इसलिए सॉरी. मैं ना ये पिक्चर मेरे पास है लेकिन मैंने उसको किया नहीं था वो. तो अब जो यशवा है उसने हमें यहाँ आगे लेके जाना है. जो मूसा था वो नई जमीन तक लेके आया, जो मूसा था मिस्र में से यानी दुनिया में से निकाल के वो उस दरवाजे के जरिए नई जमीन में लेके आया, है ना. उसके उसने हमें निजात जो है दिला दी, उसने हमें जो मुक्ति है वो दिला दी. लेकिन इस मकाम तक पहुंचने के लिए ये जहाँ पे शमादान जलाया जाता था, जहाँ पे बखूर जलाया जाता था, जहाँ पे रोटियां रखी जाती थी, और ये जो पाक तरीन मकाम है जहाँ पे संदूक रखा जाता था, इसमें ले जाने के लिए खुदा जो है वो यशवा को इस्तेमाल कर रहा है ना. तो इसलिए जो यहाँ तक भी अट जाना जो है वो आसान नहीं, क्योंकि ये क्या है, पाक मकाम है, पाक तरीन मकाम है. यानी यहाँ पे भी आगे दो जैसे कह लें कि हिस्से हैं या दो जगह है ना. नई जमीन एक जगह है,
जिसमें मूसा लेके आया इसराइलियों, है ना, तो वो बियाबान में ही उसका सफर जो कह लें खत्म हो गया, लेकिन अब यशवा ने इस जगह तक पहुंचाना है। तो ये दो जगह है, पाक तरीन मकाम और पाक मकान, तो ये दो जगह है जहां पे यशवा ने लेके जाना है। तो कुछ लोग जो हैं, ये हम जो बहुत जैसे कह लें खुदावन की पाक रूह की हिदायत से चलते हैं, है ना, तो वो जैसे कह लें इस जगह पे पहुंचेंगे जहाँ पे ये बखूर जलाया जाता था, जहाँ पे शमादान रखा जाता था, जहाँ पे सिर्फ खुदा के जो थे काहिन जो थे वो ही जाता था और खिदमत करता था और उस तक जगह तक लेके जाते हैं। लेकिन जो जिनकी सोच जैसे कह लें जिस्मानी नहीं है या वो उस तरह से पाकीजगी में चल रहे हैं और उन्होंने अपनी जिंदगियां जैसे कह लें खुदावंद के लिए वक्फ कर दी हैं, सुपुर्द कर दी हैं और उस पाकीजगी में चल रहे हैं, वो इस पाक तरीन मकाम में जाएंगे। ये खुदावंद के तख्त को शो करता है, ये जहाँ पे अहद का संदूक पड़ा हुआ है, है ना। तो इसलिए अब यशवा की जो खिदमत है, जो खुदावंद पाकरू अब हमें तैयार कर रहे हैं, अब खुदावंद पाकरू ने हमें इस ये दोनों जो मकाम है यहाँ तक लेके जाना है या इस जगह पे लेके जाना है। ये हमने स्टडी में थोड़ा सीखा था कि जो पाक बन रहे हैं और जैसे एक जगह आपको पता है वो आयत लिखी हुई है कि उसके कद के अंदाजे तक जो नहीं पहुंचते लेकिन वो पाकीजगी में चल रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, है ना, और खुदावन की खातर जैसे कह लें जान देने तक वफादार हैं और वो खुदावन की खातर अभी तक जैसे कह लें दोलन की माने तैयार नहीं हुए लेकिन वो खुदावन की खातर शहीद हो गए हैं, है ना, तो वो इस मकाम तक जाएंगे, ये जहाँ पे बखूर जलाया जाता था, जहाँ पे शमादान रहा जाता है। और ये खुदावन के तख्त को शो करता है, खुदावन के तख्त के आगे जो लोग खड़े होंगे वो शहीद जो हैं वो यहाँ पे खड़े होंगे और वो इस चीज को पेश करता है कि जो चलने की कोशिश कर रहे हैं खुदा पाकीजगी के, क्योंकि ये क्या है, इसी को पाक मकाम कहा गया। हमने अभी ये मकाशफा की किताब में क्या पढ़ा, नई जमीन नया आसमान और न्यू यरूशलम, और इसको उसमें हमने पढ़ा था कि ये क्या है, पाक मकान और पाक तरीन मकाम, है ना। तो ये दोनों जो हैं ये ही इनको ही खुदावंद ने कहा कि पाक और पाक तरीन, है ना। तो इसलिए जहाँ हमारी जैसे कह लें बुलाहट है, जहाँ हमारी कॉलिंग है, खुदावंद यीशु मसीह ने हमें इस जगह के लिए बुलाया है, ये जो जहाँ पे अहद का संदूक पड़ा हुआ है, अब यहाँ पे क्या है, खुदावंद का तख्त आसमान पे लगा हुआ है, सहून है ये, है ना। तो हमारी जो बुलाहट है वो इस जगह की है। अब पाकरू हमें इस तरफ लेके जा रहा है या इसकी तैयारी जो है वो करा रहा है, इस तरह हमें तैयार जो है वो कर रहा है। तो इसलिए अब क्या है, हमें पाक बनना है। पहले क्या था, हमें निजात मिली सिर्फ और हमने अपने गुनाहों से या दुनिया से खुदावंद ने हमें निकाल लिया और खुदावंद ने क्या कर लिया, हमें अलग कर लिया, लेकिन आगे भी दर्जे हैं, फिर कह लें उसमें भी एक दूसरे से जैसे कह लें काफी स्टडी है, लेकिन अभी क्योंकि कह लें कि आगे भाइयों में भी दर्जे हैं, यानी जब हम मसीह में आ जाते हैं उसके आगे भी जैसे कह लें कि एक दूसरे से अलादा, जो पाकीजगी में नहीं चल रहा हमें उनसे अलग कर लिया खुदावन ने, है ना। खुदावन कहता है कि उनसे दूर रहो, पालूस रसूल हमें सिखाते हैं कि जो पाकीजगी में नहीं चल रहे, जो खुदावन के हुक्मों पे अमल करने की कोशिश नहीं कर रहे, जो उस तरफ नहीं बढ़ने की कोशिश कर रहे, जो खुदावन में पैवस्त नहीं हो रहे, है ना, जो अभी तक उनमें क्या है, हरामकारी है, जनाकारियां हैं, खुदावन के बंदा पालूस रसूल ने कहा कि उनसे अलग हो जाओ, चुप करके अलग हो जाओ, ये हमें खतों में मिलता है, है ना। तो खुदावन के बंदा पालूस रसूल ने उसमें भी जैसे कह लें अलैदगी जो है वो बताई है। पहले क्या, हम दुनिया से अलग होते हैं, लेकिन बाद में जब हम मसीह के साथ चलना शुरू हो जाते हैं उसमें भी
अपने बहन भाइयों से या चर्च के लोगों से, जैसे कह लें जो पाकिजगी में नहीं चल रहे, उनसे अलग हो जाए। जैसा उसमें भी मेरा ख्याल जो पहला जबूर है उसमें भी हम यही पढ़ते हैं कि ऐसे लोगों में हम खड़े ही ना, ऐसे लोगों में हम बैठे ही ना। और पालुस रसूल ने भी हमें यही बताया है ना कि उनसे भी आगे अलग हो जाना, जिनकी रोया जो है वो उस पाकिजगी जिनका फोकस नहीं है, जो उस मकाम जिनकी तरफ रूह बच गई है। क्योंकि जब हम नई जमीन में आ जाते हैं तो हमारी रूह जो है वो बच गई है, हम दुनिया से अलग हो गए, हम मसीह में आ गए हैं। लेकिन मसीह में भी बढ़ने के लिए उसमें पैवस्त रहना पड़ता है, जैसे वो डाली के बारे में खुदा ने कहा, जो डाली मुझसे जुड़ी रहती है, जो हर वक्त जिसका आसमानी चीजों की वो तलाश में है, रूहानी चीजों की तलाश में है ना, जिनका दुनियावी चीजों से, दुनिया से जैसे कहें लगाव नहीं है, उनका जो रोया है वो सिर्फ खुदावन की तरफ लगी हुई है। तो वो लोग जो हैं, खुदावन कह रहे हैं कि हमें उनके साथ रहना चाहिए, उनसे मेल मिलाप जो है या फेलोशिप जो है उनसे रखनी चाहिए, जो कुर्बानियां दे रहे हैं खुदा की तरफ, जो हर वक्त कह लें कि दुआ और रोजे में ठहरते हैं और जो पाक बनने की कोशिश कर रहे हैं, है ना, जो हमें पीछे लेके नहीं जा रहे। तो इसलिए यहाँ पे भी आके हमें बड़ी कुर्बानियां देनी पड़ती हैं। जैसा कि आप सबको याद होगा कि जब लावियों को क्यों अलग किया था मूसा ने, जब आके 10 हुक्म जो थे, जब पहाड़ से आया कोई सीना से, है ना, तो जब वो नीचे बछड़ा उन्होंने बना लिया था, और बल्कि आप सबको याद हो कि हारून ने ही जो मूसा का भाई था उसने उनको बना के दिया कि हाँ ठीक है, क्योंकि उन्होंने उनको कहा कि हमें वो बना के दे, है ना, जो हमें मिस्र से निकाल के लाया। तो वहां पे मूसा ने क्या कहा था कि जो खुदावंत की तरफ है, है ना, वो इस तरफ आ जाए, यानी मूसा की तरफ। तो कौन आए थे? लावी निकल के बाहर आए थे, यानी मूसा के ही कह लेते कि मूसा क्या था, लावियों के खानदान में से था, और उसी के भाई जो थे कह लें वो बाहर निकल के आए थे और वो खुदावंत की तरफ हो गए थे, और उनको खुदावंत ने अपनी खिदमत के लिए चुना था। तो इसलिए अपने ही बहन भाइयों से कई दफा अलग होना पड़ता है, अपने फेथ के लिए, खुदावंत यीशु मसीह के लिए, उसके साथ चलने के लिए, है ना, कि अगर आपकी बहन है या भाई है, जिस तरह हम खुदावंत यीशु मसीह की खिदमत में भी देखते हैं कि उस वक्त अभी तक जब खुदावंत यीशु मसीह जमीन पे थे, खिदमत थी उनकी, तो भी उस वक्त भाइयों ने खुदावंत यीशु मसीह के भाइयों ने उस पे ईमान नहीं लेके आए थे उस तरह, है ना। तो खुदावंत यीशु मसीह ने कहा कि कौन है मेरा भाई, कौन है मेरी बहन, है ना, माँ बाप, जो मेरे हुक्मों पे अमल करते हैं, है ना। तो उसने जिस्मानी जो रिश्ते थे उनको कह लें कि दूसरे नंबर पे लेके आया, तो पहले नंबर पे उनको लेके आया जो खुदावंत के हुक्मों पे अमल करते हैं। तो इसलिए कई दफा हमें अपने बहन भाइयों से भी अलग होना पड़ता है। तो ये है, हम पाकिजगी की तरफ चल रहे हैं, यानी अपने बहन भाइयों से भी, अपने जो चर्च के लोग हैं उनसे भी कई दफा हमें कह लें कि अलग होना पड़ता है। उनमें से भी हमने देखना है कि वाकई जो खुदा की तरफ चल रहे हैं, जिनका फोकस जो है वो पाकिजगी की तरफ है, न्यू यरूशलम की तरफ है, तो उनके साथ हमारी फेलोशिप जो है होनी चाहिए, उनके साथ हमारा मेल मिलाप जो है वो होना चाहिए। ये नहीं मैं कह रही उनको जब से उनसे नफरत करनी है या उनको, लेकिन जो हमारा उठना बैठना या जो हमारा एक मेल मिलाप होता है वो हम उन लोगों से रखें जो के पाकिजगी की तरफ चल रहे हैं। तो इसलिए आगे भी दर्जे हैं, जब हम नई जमीन में पहुंच जाते हैं तो अगर आपने आगे जाना है, अगर आपने न्यू यरूशलम में जाना है, जैसे यहाँ पे भी मूसा ने क्या हुआ था, जो रोबन थे, जाद थे, और भी मुझे वो कबीले सॉरी याद नहीं है, तो वो पीछे ही रह गए थे, वो यर्दन के उस पार ही रह गए थे। मूसा भी जो था उसी पार रह गया था, वहीं पे उसकी जो डेथ थी वो हुई थी, यर्दन के उस पार, वो मुल्के कनान में नहीं जा सके थे, है ना। तो हालांकि क्या थे ये उनके बहन भाई थे,
लेकिन वो पीछे ही रह गए थे। तो इस तरह हमारे साथ भी होता है, हमारे घरों में, हमारी फैमिली में, हमारे चर्च में, जिस जगह हम जा रहे हैं। जरूरी नहीं कि हम सबका ईमान एक जैसा हो, हमारा सबका जो सफर है वो न्यू यरूशलम की तरफ जाने का हो, है ना। कुछ लोग जो हैं वो पीछे ही रह जाते हैं, कुछ लोग जो हैं सिर्फ कहते हैं कि जैसे इसराइलियों ने कहा, क्या कहा था रोबन ने और जाद के कबीले ने, कि यहाँ पे भी बड़ी हरियाली है, यहाँ हमारे बड़ा खूबसूरत है, या हमारे जो क्या उसको बोलते हैं, जो क्या उसको भेड़ बकरियां हैं या जो भी जानवर हैं उनके लिए ये बड़ी हरियाली है यहाँ पे, तो तू मूसा हमें यहीं पे रहने दे, है ना। तो वो ये वहीं पे पीछे रह गए थे। तो कुछ लोग जो हैं जो जमीनी जो बरकतें हैं या कुछ जो कुछ उनको मिल रहा है रूहानी तौर पे, है ना, तो वो उसी में खुश हैं, वो आगे कुर्बानियां देना नहीं चाहते, आगे जंगे नहीं लड़ना चाहते कि हम जो है न्यू यरूशलम की तरफ जाएं, क्योंकि आगे जंग जो है कह लें ज्यादा, मैं कहूंगी कि जबरदस्त होती जाती है, ज्यादा ज्यादा हमें जंगे जो हैं हर सांस में कह लें हर कदम पे हमें जंगे जो हैं लड़नी पड़ती हैं। लेकिन कुछ लोग जो हैं वो कहते हैं कि नहीं मूसा तू हमें यहीं रहने दे, नहीं खुदावंद मैं तो यहीं पे खुश हूँ, मुझे ठीक है निजात मिल गई है, तो मैं क्या करूँ यहीं पे, मुझे तो मेरा हिस्सा जो है वो दे दे, है ना। तो कुछ लोग इस तरह भी होते हैं, लेकिन अगर हमारा जो है जो खुदावंद यीशु मसीह ने हमारे साथ वादा किया है कि मैं जाता हूँ ताकि तुम्हारे लिए जगह तैयार करूँ, तो उसने क्या कहा था, जहाँ मैं हूँ वहाँ तुम भी हो। तो खुदावंद यीशु मसीह कहाँ है, खुदावंद के दाहिने हाथ बैठा हुआ, खुदावंद यीशु मसीह खुदा बाप के दाहिनी तरफ बैठा हुआ है तख्त के। तो इसलिए खुदावंद ने हमें उस तख्त के लिए बुलाया है, उस पाक तरीन मकाम के लिए बुलाया है। तो इसलिए कुछ जो है इस पाक मकाम में पहुंचते हैं और कुछ जो है पाक तरीन मकाम में पहुंचते हैं। तो इसलिए हमारा क्या फोकस है या इस ग्रुप का कह ले मैं कहूंगी, इस खुदावंद ने इसको इसलिए मैं कहूँ कि बनाया, या मेरी खिदमत जो है या खुदावंद ने जो मुझे एक रोया दी है वो इस पाक तरीन मकाम में जाने के लिए कहा है। तो इसलिए पाकीज़गी की या सख्त बातें कह लें या खुदावंद के हुक्मों पे, और पाक हम किस तरह बन सकते हैं ये हमने थोड़ा स्टडी में पीछे सीखा था कि खुदावंद के हुक्मों पे जब चलते हैं तो वो हमें पाक बनाता है, उसकी फरमा बरदारी में जब चलते हैं तो वो हमें पाक बनाता है। वैसे हम कहते रहे जी खुदावंद मुझे पाक बना पा, ऐसे पाक नहीं बनते कुछ लफ्ज बोलने से या उससे पाक नहीं बनते, पाक उस तरह बनते हैं कि जब हुक्मों पे अमल करते हैं। खुदावंद ने कहा कि झूठ नहीं बोलना, तो हमें झूठ बोलने के लिए जो भी कुर्बानियां देनी पड़े वो हमें देनी है, वो है असल में हुक्मों पे अमल करना। खुदावंद ने कहा कि तू बदगोइयां ना कर, चुगलियां ना कर, है ना, और नेगेटिव ना बोल, है ना। तो जब हम उसको करते हैं, उस पर अमल करते हैं, तो असल में ये है कि हम पाक बन रहे हैं, ये है असल में पाकीज़गी। तो या हम जंगे जो हैं लड़ रहे हैं, क्योंकि जब पाकीज़गी में चलना है, खुदावंद के हुक्मों पे अमल करना है, तो दुश्मन क्या करता है या गुस्से की जैसे कहना, तो ऐसी ऐसी सिचुएशन हमारी जिंदगी में वो लेके आता है कि हमें जरूर ही उस बात को कहने बर्दाश्त नहीं होता और हम गुस्से में आ जाते हैं। तो यही वो आजमाइश है, यही वो जंग है जो हमें जीतनी है, और अगर वो जंग हम हार जाते हैं तो इसका मतलब है कि हम जो हैं वो उस तरफ फिर एक कदम आगे नहीं बढ़ते, हम फिर दोबारा से कह लें फिर से खुदावंद वही आजमाइश जो है वो आने देगा हमारी जिंदगी पे, क्योंकि जब तक हम जीत नहीं जाएंगे, जब तक उस पे फतह नहीं पा लेंगे, है ना, हम उस तरफ एक कदम और आगे नहीं बढ़ेंगे, हम एक सीढ़ी ऊपर नहीं चढ़ रहे, है ना, या हम उस पहाड़ की तरफ नहीं ऊपर चढ़ रहे, क्योंकि न्यू यरूशलम को ही खुदावंद का पहाड़ भी कहा गया, पाक पहाड़ भी कहा गया, है ना। तो ये एक एक जैसे जंग जो है जीत रहे हैं, फर्ज करें झूठ पे हमने फतह पा ली है, गुस्से पे हमने फतह पा ली, अब हमें गुस्सा नहीं आता, है ना। तो ये कहती है हम एक सीढ़ी ऊपर चढ़ गए हैं, या एक कदम खुदावंद की तरफ या पाकीज़गी की तरफ और बढ़ गए हैं, और उसके लिए हमें जंग जीती है और फतह पाई है, तो एक किस्म का कह लें हमने
पाकिस्तान की तरफ चल रहे हैं। तो ये हमारा सफर है, जिस तरह इसराइलियों ने क्या किया था जब उन कौमों के ऊपर क्या थी, उन्होंने फतह पे फतह जो है कह लें पाते गए थे, और इन बादशाहों पे भी उन्होंने फतह पाई थी, है ना। लेकिन आगे हम उसमें चल के देखेंगे, मैं है यशवा की किताब में, है ना, कि किस किस के साथ उन्होंने फिर जंगे की और यरू का जो दीवारें थी वो कैसे गिरी थी, है ना। लेकिन हमने सफर जो है कह लें उस तरफ शुरू किया, और अब हमें पाक रूह तैयार कर रहा है यशवा, यानी खुदा उन पाक रूह को पेश करता है। तो अगर हमें जो पाक रूह, जिस तरह हनोक जो था वो क्या था, पाक रूह की हदायत से चल रहा था, जो जो पाक रूह खुदा उन पाक रूह उसको गाइड करता था वो करता जाता था, उसकी आवाज सुनता था और उस पर अमल करता था, तो क्या था, वो जिंदा आसमान पे उठा लिया गया था। तो बिल्कुल उसी तरह अगर हम उसके हुक्मों पे अमल कर रहे हैं, खुदा पाक रूह की आवाज को सुन रहे हैं, जो हुक्म हमारे अब क्या है दिल की तख्तियों पे लिखे हैं उन पे अमल कर रहे हैं, तो हम क्या है, हम भी उस दुल्हन की मानद उस हनोक की तरह जिंदा जो है आसमान पे उठाए जाएंगे। या अगर मर भी जाते हैं एज ए दुल्हन, तो हम क्या है जिंदा होके खुदा यीशु मसीह के साथ बादलों पे उठाए जाएंगे, है ना। तो इसलिए अब जो है यशवा की जो खिदमत शुरू होती है, तब भी क्या है जंगे हमें लड़नी पड़ेगी, तब भी क्या है जिस तरह उस वक्त लावी अलग हो गए थे, इसी तरह हमें भी अब आपने अपनी अपनी जैसे कहें जिंदगी में अपने घरों में जायजा लेना, अपने बहन भाइयों में या मियां बीवी में भी कई दफा होता है कि हमारे हस्बैंड की वो रोया नहीं है, वो पाकिजगी में नहीं चल रहा, या बीवी की ऐसी नहीं है, या बच्चे अभी तैयार नहीं है, लेकिन आपका फोकस जो है अगर उस तरफ है तो आप अपनी जो सफर है वो जारी रखें, है ना। आप उनके लिए दुआ करें, लेकिन आप वो नहीं चल रहे अभी पाकिजगी में, कोई बात नहीं, आप उनके लिए दुआ करें, लेकिन आप उनसे मैं कहूंगी बेजार ना हो, या एक गुस्सा या नाराजगी या नफरत जो है वो ना रखें, आप अपनी तैयारी करें, क्योंकि दुल्हन का मकसद ही है वो अपनी अपनी तैयारी कर रही है। आप दूसरों पे फोकस ना करें, वो तैयार नहीं हो रहा, आपका हस्बैंड आपकी बीवी बच्चे अभी नहीं तैयार है, कोई बात नहीं, आप उनके लिए दुआ करते रहें, लेकिन आप जो अपनी तैयारी है वो जारी रखें। आप जो अपनी बदन की कुर्बानियां हैं, टाइम की या जैसे भी खुदावंद आपको गाइड कर रहे हैं, आप जो है वो तैयारी करते रहें, है ना। और ये टाइम तो हमारा हो गया, लेकिन बस मैं छोटी सी बात करूंगी कि ये जो छठी आयत है जिसमें कहा है कि तू मजबूत हो जा और हौसला रख, मत डर और ना उनसे खौफ खा, क्योंकि खुदावंद तेरा खुदा खुद ही तेरे साथ जाता है, वो तुझसे दस्त बरदार नहीं होगा और ना तुझको छोड़ेगा, है ना। इसके लिए अंजना आप 28 चैप्टर निकालना, इसी का उसकी 10 आयत पढ़ना। ਤਾਂ ਧਰਤੀ ਦੇ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਵੇਖਣਗੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਯਹੋਵਾ ਦੇ ਨਾਮ ਉੱਤੇ ਪੁਕਾਰੇ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਅਤੇ ਉਹ ਤੁਹਾਤੋਂ ਡਰਨਗੇ। ਹਾਂਜੀ, ਥੈਂਕ ਯੂ, ਗੋਡ ਬਲੈਸ ਯੂ। ਇਹ ਦੇਖੇਂਗੇ ਕਿ ਯਹਾਂ ਪੇ ਠੀਕ ਹੈ, ਖੁਦਾਵੰਨ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਤੂੰ ਮਜ਼ਬੂਤ ਹੋ ਜਾ, ਹਮੇ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਉਸ ਵਕਤ ਕਹਿੰਦੇ ਯਸ਼ਵਾ ਕੋ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਥਾ, ਲੇਕਿਨ ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਔਰ ਆਪਸੇ ਕਹਿ ਰਿਹਾ। ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਯਹਾਂ ਪੇ ਦੇਖੇ ਵੋ ਖੁਦਾਵੰਨ ਕਿਆ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਵੋ ਅਗਰ हम क्या करेंगे, खुदावन के हुक्मों पे अमल करेंगे, तो ये कौमें क्या हैं, बजाय हम इससे इनसे डरें, हम इनसे खौफजदा हों, ये कौमें हमसे डरेंगी अगर हम खुदावन के हुक्मों पे चलेंगे, अगर खुदावन के साथ पाकीजगी से चलेंगे, तो क्या है ये कौमें हमसे डरेंगी। कौमों के बारे में हमने सीखा था कि ये वही जो हमें क्या करती हैं, पीछे लेके जाती हैं, खुदा उनके हुक्मों पे अमल नहीं करने देती, तो ये क्या है, वो कौमें हमसे डरेंगी, ये शैतान की इब्लीस की जो फौजें हैं ये हमें हमसे डरेंगी, है ना। तो फिर हमें डरने की जरूरत नहीं पड़ेगी, हम खौफ नहीं खाएंगे, हम इनसे नहीं डरेंगे, बल्कि क्या है ये हमसे डरेंगी। जैसे
वो सोनिया गीत गाती है जिसमें वो क्या है कि तेनु वचना दे नार हरावांगे, तो वो नहीं हम उनसे नहीं डरेंगे, वो हमसे डरती और कांपती हुई जिस जगह पे हम जाएंगे, जहां जहां हमारे पांव का तलवा टिकेगा वो जगह से वो डरती और कांपती हुई भागती जाएंगी। जहां जहां भी हम जॉब प्लेस पे जाते हैं, स्कूल में जाते हैं, कॉलेज, जहां भी हम जाएंगे, ये बदरूहें जिस जगह पे आप जाके खड़े हो जाएंगे वो भाग जाएंगे उस जगह से। इसलिए इसका मतलब चाहे कुछ और हो, लेकिन मेरा जो मुझे जो इसकी समझ आती है कि सबसे पहला काम क्या है, हमने उसके हुक्मों पे अमल करना है, तो ये कौमे हमसे डरेंगे, फिर हमें डरने की जरूरत नहीं होगी। जिस तरह खुदा यीशु मसीह ने मत्ती की इंजील उसके में जहाँ वो पहाड़ी वास जहाँ पे है, तो खुदा ने कहा कि तुम दुनिया का नमक हो, तुम चिराग हो। तो अगर हम चिराग ही नहीं है, हम नमक ही नहीं है, हमारे अंदर वो टेस्ट ही नहीं है खुदावन का, वो हमारे बोल चाल में, हमारे किरदार में, तो जहां जहां हम जाएंगे तो हम तो रौंदे जाएंगे, हम फिर वहां पे सर नहीं ठहरेंगे बल्कि दुम ठहरेंगे, है ना, क्योंकि हमारे अंदर हम चिरागों की तरह रोशन नहीं है, हम वो नमक की तरह हमारे अंदर वो टेस्ट नहीं है। तो वहां पे मेरा लिखा हुआ है कि फिर क्या है, अगर तुम्हारे अंदर वो मजा नहीं है तो तुम क्या है दुनिया के पाँव के तले रोंदे जाओगे। तो इसलिए सबसे, जैसे कहें मेरा जो आपको पता ही है फोकस ये है कि खुदावन के हुक्मों पे अमल करोगे तो पाकीज़गी की तरफ चल रहे हो या पाकीज़गी में बढ़ रहे हो, फिर हमारे अंदर जो है वो नमक है हम रखते हैं, वो टेस्ट रखते हैं, और फिर हम वो चिराग की तरह हैं, फिर हम जल रहे हैं, फिर जहां पे भी आप जाएंगे आपको कोई नीचे नहीं दबा सके। हम कहते हो तो सानू अगे बदन नहीं देंगे, वो तो हमें पीछे पीछे करते हैं, जहां पे भी मैं जाती हूँ या जाता हूँ, है ना, वो हमें आगे नहीं बढ़ने देते, वो हमें रद्द कर देते हैं, हमें नहीं। जब हम खुदावन के हुक्मों पे अमल कर रहे होंगे, पाकीज़गी में चल रहे होंगे, तो जिस तरह खुदावन ने कहा कि वो कौमें तुमसे डरेंगी, और कौमों के बारे में हमने सीखा था वो ही जो थे, वो फरीसी और वो फर्जी जो थे, है ना, अमूरी जो थे, ये कौमें अब भी हमारा पीछा कर रही हैं। यही कौमें जो थी इसराइलियों का पीछा कर रही थी, आगे नहीं बढ़ने दे रही थी, तो खुदावन ने उसको फतह दी थी, यही कौमें अब मेरा और आपका पीछा कर रही हैं, और वो न्यू यरूशलम में हमें जाने नहीं देती। लेकिन ये कौमें क्या हैं, ये हमसे डरती और कांपती हुई उस जगह से निकल जाएंगी। लेकिन शर्त मैं कहूँगी कि वही है कि जैसे यशुआ से खुदावन ने कहा था कि शरीयत की ये किताब तेरे मुंह से ना हटे, तब ये सब कुछ पूरा होगा, है ना। तो इसलिए ये इस आयत को हम बड़ा लेते हैं, हम खुश होते हैं, और लेकिन इसके पीछे जो खुदा ने वादा किया है या पीछे जो खुदा ने बात की है उसको जरूर याद रखा करें। आप कहेंगे बाजी तो सानू खुश भी नहीं होते, ऐसी बात नहीं है, लेकिन क्योंकि मेरा बोझ ये है कि यहाँ पे भी खुदा ने देखे जो भी इसने आयत पढ़ी कि अगर तुम मेरे हुक्मों पे अमल करोगे तब ये कौमें तुमसे डरेंगी, तब खुदावन जो है हमें सरफराजी बुलंदियों पे लेके जाएगा, कामयाबी आएगी, हम दुम नहीं, हम सर ठहरेंगे, हम सरफराजी आएगी, खुशहाली आएगी, बहाली जो है हमारी जिंदगी में आना शुरू हो जाएगी, क्योंकि हमें रोक ही नहीं सकेगा। अब ये कौमें या ये दुनिया के जो लोग हैं वो किसी तरीके से हमारी जो सरफराजी है कामयाबी को वो रोक नहीं सकेंगे, वो हमसे डरेंगी, हम उससे नहीं डरेंगे, वो हमसे डरेंगी। जहां जहां आप कदम रखेंगे वहां वहां से लोग जो हैं वो पीछे हटना शुरू हो जाएंगे। खुदावन जो है आपको बुलंदियों पे लेके जाएगा, जॉब प्लेस पे, स्कूल में आपके कोई मुकाबला नहीं कर सकेगा, है ना। और खुदावन जो है हमारी जो बरकतें हैं वो कसरत की जिंदगी, जो खुशहाली है, बहाली है, वो फ्लो होना शुरू हो जाएंगे। तो लेकिन शर्त यह है कि शरीयत की ये किताब तेरे मुंह से ना हटे, हम खुदावन के साथ जुड़े रहें और खुदावन में पाकीज़गी से चलते रहें, तब ये सब कुछ होगा, तब ये खुदावन जो खुदावन कह रहा है कि मैं फिर क्या करूँगा, तुम्हारे आगे आगे चलूंगा और तुम्हें कभी नहीं छोड़ूंगा, और तुम्हारे
जो खौफ है, तुम्हारा रोब जो है, तुम्हारा दबदबा जो है, इन कौमों के ऊपर ठहर जाएगा। तो इसलिए अगर हम ये चाहते हैं तो खुदाम के हुक्मों पे अमल करें और पाकीज़गी में चलें। तो खुदावंद आप सबको और मुझे भी फजल दे कि हम पाकीज़गी में चलें और खुदावंद के हुक्मों पे अमल करने की कोशिश करें। कोशिश हम करेंगे, खुदावंद क्या करेगा, खुदावंद पाक रू जो जैसे यशवा जो था उनकी मदद के लिए, उनका लीडर जो था, है ना, इसी तरह पाक रू हमारी मदद करता है। करना पेश बदन जो है हमें ही है, है ना। तो इसलिए खुदावंद आपको और मुझे फजल दे कि हम पाकीज़गी में चलें। गॉड ब्लेस यू। बैक टू सोनिया। सोनिया है हमारे साथ, महज सोनिया नहीं है तो आज महज सनिया की हमारे प्रेयर की है। तो सनिया, सनिया भी नहीं है। ओके जी, मेरा ख्याल है दीदी आप लीड कर सकते हो प्रेयर में। दीदी है हमारे साथ, मेरी आवाज आ रही है? आ रही है। ओके जी, जी मैं सनिया नहीं है तो आप अगर लीड कर सकते हो प्रेयर में। मम्मी आज थोड़ा सा बता, वो जो सेकंड फ्रूट है उसके लिए प्रेयर करें। खुशी के लिए, शादमानी के लिए। हालेलुया, हालेलुया, जीसस, हालेलुया, हालेलुया, शेरे पे। तेरी हजूरी यहाँ मौजूद है खुदावंद। हम तेरे खून में खुदावंद ने ग्रुप के एक मेंबर को खुदावंद, एक खानदान को, और जहाँ कहीं वो बैठा है उस जगह पे, उसके चौगिर्द खुदावंद हम तेरे लहू की बाढ़ लगाते हैं खुदावंद। Yes. और हर एक को तेरे लहू से धोते हैं खुदावंद खुदा, क्योंकि Yes. तेरा लहू वाहिद ऐसा लहू है जो हमारी जिंदगी में क्लिंजिंग का काम करता है, जो हमें प्योर Yes. करता है, हमें प्योरिफाई करता है खुदावंद। तेरे खून में ताकत है, कुदरत है, बहाली है खुदावंद, पाकीजगी Yes. है तेरे लहू में Yes. खुदावंद खुदा। ऐसे नहीं कहा गया कि तू बेऐब बर्रा है खुदावंद, बेऐब बर्रे का लहू हमारे लिए बहाया गया जिसके वसीला से हमने जिंदगी पाई है, और इस लहू में बदल देने की कुदरत है। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। ये लहू बचाता है, छुड़ाता है, जिंदगी देता है, बहाल करता है। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। खुदावन तेरा शुक्र, तेरी तारीफ करते हैं खुदावन खुदा। ए बाप तेरा शुक्र करते हैं, कोई अपना इकलौता नहीं देता लेकिन तूने बख्श दिया। आज हम जिंदों की जमीन पर जिंदा हैं तो ये तेरा फजल है, ये तेरी मेहरबानी है बाप। हम तेरा शुक्र अदा करते हैं, तारीफ करते हैं खुदावंद, अब तक जिंदों की जमीन पे जिंदा है और तेरे नाम को जलाल दे रहे हैं। ए बाप हमारा ईमान है खुदावन खुदा कि हम इस ग्रुप में जो शामिल हैं खुदावंद, ये
किसी इंसान की नहीं बल्कि तेरी बुलाहट है खुदावंद, के हम जो इकट्ठे हो रहे हैं, शामिल हो रहे हैं खुदावंद, हम जुड़ रहे हैं, हम एक रूहानी खानदान बन रहे हैं, रूहानी इसराइल बढ़ रही है यीशु के नाम में, ये खुदावंद की बुलाहट है। हमने नहीं बल्कि तूने हमें चुन लिया, प्रेज द लॉर्ड, तेरा शुक्र हो खुदावंद यीशु नासरी, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं यीशु के तू हमारी जिंदगी में आया और तूने हमारी जिंदगी को बदल के रख दिया, हमारी जिंदगी तब्दील हो गई, तेरी तेरी पर्सनालिटी को, तेरी शख्सियत को, जब हम तुझ पर निगाह करते हैं, जब तुझे देखते हैं खुदावंद, तो ऐ खुदावंद हम उस वक्त हमें रियलाइज होता है, हमें पता चलता है कि हम कितने निकम्मे और कितने नकार और किस कदर हम गुनाह की दलदल में धसे हुए थे, लेकिन तूने हमारे लिए ऐसा काम किया कि तूने हमें गूरे से निकाला है खुदावंद। खुदा हमारे पास कुछ भी ना था खुदावंद, कोई खुशी, कोई खुशी, कोई कामयाबी, कोई सरफराजी, कोई सुकून, इत्मीनान हमारे पास नहीं था, हमारे पास जिंदगी का निशान नहीं था, हमारे पास नजात का रास्ता नहीं था, हमारा बाप से जुदाई होगी हुई थी, हम बिछड़ गए थे, हमारी नाफरमानी, हमारे गुस्से और क्रोध की वजह से, इस नाफरमानी के गुनाह की वजह से हमारे और बाप के रिश्ते में सेपरेशन आ गई थी खुदावंद। खुदा यीशु नासरी, वो तेरे वसीला से ख़त्म हुई, वो तूने ख़त्म की, क्योंकि तू मोहब्बत और मेल मिलाप का चश्मा है। हालेलुया, तेरा शुक्र हो खुदावंद, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं खुदावंद तेरे हमारी जिंदगी में आ जाने के लिए, हमें बचाने के लिए, हमें छूने के लिए खुदावंद, हमें खुदावंद हमारी हालत उस कोड़ी की मानिंद थी जिसे कोई अपने साथ रखना पसंद नहीं करता था खुदावंद। खुदा खुदावंद तूने हमारे रूहानी कोड़ को खत्म किया अपने लहू से, यीशु नासरी हम तेरा शुक्र अदा करते हैं खुदावंद, तेरी तारीफ करते हैं तेरे लहू से, तेरे हमारी जिंदगी में आने से, पाक रूह से हमें मामूर करने से, हमें धोने से, हमें भरने से खुदावंद। खुदा आज खुदावंद हम रूहानी तौर पर भी आजाद हैं और जिस्मानी तौर पर भी आजाद हैं खुदावंद, आज खुदावंद हम ये कह सकते हैं कि हमें एक नाम मिल गया है, हम गुमनाम नहीं है, हम रुल नहीं रहे, बल्कि खुदावंद ने हमें नाम बख्शा है और हम मसीह कहलाते हैं। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, तेरा शुक्र हो खुदावंद, तेरी तारीफ हो खुदावंद, खुदा तेरी तमजीद करते हैं, तेरी मेहरबानियों के लिए खुदावंद, तेरे फजल के लिए हम तेरे शुक्र गुजार हैं खुदावंद। खुदा खुदावंद ये फजल हम पर हुआ खुदावंद, जिसके हम लायक नहीं थे खुदावंद, तेरा शुक्र हो खुदावंद। खुदा खुदावंद हम तेरे हजूर में तो दुआ करते हैं खुदावंद, हर एक के लिए खुदावंद, जो हमारे इस खानदान में, इस टेरिबल आर्मी में, इस ग्रुप में जो शामिल है खुदावंद, जो इसके साथ जुड़ा हुआ है खुदावंद, बेशक वो आज आए हैं जो, और जो नहीं भी आए खुदावंद, जो इस ग्रुप के साथ चल रहे हैं खुदावंद, उन सब को उनके घरानों समेत खुदावंद हम तेरे जख्मी हाथों में देते हैं, इस ईमान के साथ कि जो चीज और जिसको खुदावंद थाम लेता है उसे कोई उससे छीन नहीं सकता। हालेलुया खुदावंद, खुदा और तेरे खुदावंद तेरे हजूर दुआ करते हैं खुदावंद हर एक के लिए कि तू खुदावंद हर एक को बहाल कर उन एरियाज में खुदावंद, जहां कहीं खुदावंद हमारे ग्रुप मेंबर्स, हमारी फैमिलीज जो हैं खुदावंद बाउंड हो गई हैं, स्ट्रॉन्ग होल्ड्स में जकड़ी गई हैं खुदावंद। खुदा आज है खुदावंद उन स्ट्रॉन्ग होल्ड्स को खुदावंद खुदा, जो हमारे खानदानों के पीछे लगे हुए हैं, जो बंद गए हैं खुदावंद कोताहियों, हमारी अपनी गलतियों की वजह से खुदावंद, हमारे अपनी अंदर की खुदावंद खुदा बुराइयों की वजह से खुदावंद, जहां हमारी रूहानी तरक्की रुक गई है, आज खुदावंद यीशु के नाम से हम उन स्ट्रॉन्ग होल्ड्स को, उन जुओं को यीशु के नाम में तोड़ते हैं, जो है खुदावंद किसी तरह के डिप्रेशन की तरफ से आया, जो हमारे गलत इन्वायरमेंट की तरफ से आया, गलत माहौल की तरफ से हमारी जिंदगी में आया और उसने हमारे अंदर तलखी को पैदा किया, हमारे अंदर हमारी ऐसी दोस्ती हुई खुदावंद, जिसकी वजह से खुदावंद हमारी जिंदगी में खुदावंद मैरीन स्पिरिट्स इनवाइट हुई,
है खुदावंद खुदा, और उस वजह से खुदावंद हमारे अंदर घुमंड आया, हमारे अंदर मैं आई खुदावंद, हम उस उन स्ट्रॉन्ग होल्ड्स को, उन तस्वीरों को अपने अंदर से खुदावंद उखाड़ के बाहर फेंकते हैं यीशु के नाम में, उन्हें खुदावंद निकल जाने का हुक्म देते हैं, उन्हें अपने बदन में से, अपनी रूह बदन जान से, अपने घरानों में से बेदखल करते हैं यीशु के नाम में। हम इस बात पर मुत्तफिक होते हैं और सारे खुदावंद स्ट्रॉन्ग होल्ड्स को, इन तस्वीरों को खुदावंद, जो एक बार कहने से नहीं जाते, जिनको जिनको उखाड़ना पड़ता है, जिनके झंडों को उखाड़ना पड़ता है यीशु के नाम में, आज हम उसे मुत्तफिक होकर खुदावंद खुदा उन जुओं को यीशु के नाम में उतार बाहर फेंकते हैं, निकालते हैं अपनी जिंदगी में से, आज उन बंधनों को, हम आज उन बेड़ियों से अपने आप को आजाद करते हैं यीशु के नाम में, वो बेड़ियां खुदावंद यीशु के नाम में पाखरू के जोर से, पाखरू के मसा से खुलती जाएं यीशु के नाम में, जिन्होंने हमारे जहनों को जकड़ा है, जिन्होंने हमारे कानों को बंद कर दिया है, जिन्होंने हमारा जो हमारी जिंदगी में रूहानी अंधापन लेकर आए कि हम खुदा की रूह को हम जिस देख नहीं पाए खुदावन, तेरे मसा को देख नहीं पा रहे खुदावन खुदा, तेरे कामों को नहीं देख रहे और तेरी शुक्रगुजारी नहीं कर रहे खुदावन, हम तुझसे गिले कर रहे हैं, इस तरह की है खुदावन हम खुदावन खुदा स्पिरिट को यीशु के नाम से डांटते हैं और उसे निकल जाने का हुक्म देते हैं, क्योंकि ये हमारे अंदर खुदावंद तेरे कलाम का बीज बोने नहीं देती, उसे बढ़ने नहीं देती, बल्कि अंदर बेचैनी को पैदा करती है खुदावंद, ये नाशुकरापन जो है वो यीशु के नाम से जाता रहे। प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद खुदा इस गंदी तासीर को हम यीशु के नाम में निकल जाने का हुक्म देते हैं यीशु के नाम में, हमारी सोचों को, ख्यालों को, बातों को पाक कर खुदावंद, इतने ताबला हो जाएं, हम एक एक मेंबर को, अपने आप को खुदावंद तेरे हुजूर सिलेंडर करते हैं खुदावंद, तेरे ताबिया कर देते हैं खुदावंद, हमें छू, हमारी सोचों को तब्दील कर खुदावंद खुदा, हमारी सोचों में जो बंद ताले लगे हुए हैं खुदावंद, जो कलाम को कबूल नहीं कर रहे, जो घुमंड के हैं, जो अनाह के हैं, जो क्रोध के हैं, गुस्से के हैं, जो दुनियावी सोचे हैं, जो हमें दुनिया से जुदा नहीं होने दे रही, हम उन सारे बंद तालों को यीशु के नाम से हमेशा के लिए अपनी जिंदगी में से खत्म करते हैं, उन जज्बातों को, उन सोचों को, उन ख्यालों को निकाल कर बाहर फेंकते हैं यीशु के नाम में, और नई सोचें, नया जहन मांग लेते हैं यीशु के नाम में। हालेलुया, हालेलुया, यीशु के नाम में खुदावंद, खुदावंद खुदा अपनी अपनी रूटीन लाइफ में, अपनी खुदावंद अपने बच्चों की रूटीन लाइफ में, उनकी एजुकेशनल लाइफ में, उनकी कॉलेज लाइफ में, उनकी यूनिवर्सिटी लाइफ में, उनकी खुदावंद खुदा रूहानी चर्च लेवल पे जो उनकी खिदमत जहां कहीं हो रही है, उस जिंदगी में, उस पूरे साइकिल में खुदावंद खुदा मुकम्मल तौर पर खुदावंद तेरी गाइडलाइन को मांगते हैं खुदावंद, तेरा कंट्रोल मांग लेते हैं यीशु के नाम में खुदावंद खुदा, दुनियादारी और गलत दोस्ती, गलत सोचें खुदावंद, और हर तरह की गंदी तासीर, तारीखी की तासीर जो है वो हमारे बच्चों की, हमारी जिंदगियों में दाखिल ना होने पाए खुदावंद, हम तेरे उनकी चौगेट तेरी बाढ़ लगा देते हैं, और उस बाढ़ को हम यीशु के नाम में खुदावंद हर जगह पे खुदावंद उनकी राहों पर यीशु तेरे लहू को मांगते हैं खुदावंद खुदा, और तेरे एंजल्स को खुदावंद खुदा अपने लिए, अपने बच्चों के लिए, वो जिस जगह जाते हैं तेरे एंजल्स उन पे मुकरर कर देते हैं खुदावंद, तेरे फरिश्ते खुदावंद उनके निगेबान हो, उनके लिए जंग करें तारीखी की फौजों से और तारीखी की कुकों से, और कोई भी वार हम पर या हमारे बच्चों पर चलने ना पाए यीशु के नाम में, और जहां कहीं कोई कुछ ऐसा हुआ है खुदावंद जो हमारी नजर से छुपा हुआ है खुदावंद, आज हम चाहते हैं खुदावंद, उससे दुआ करते हैं खुदावंद कि तू अपनी नजरें खुदावंद हम पर या हमारे बच्चों पर लगा खुदावंद, और जो कुछ हमसे छुपा हुआ है खुदावंद तू उसे खुदावंद खुद, तू जो तबीब आजम है खुदावंद खुदा, तू उस रूहानी बीमारी को निकाल बाहर फेंक यीशु के नाम, यीशु के नाम में खुदावंद अपनी कुदरत दिखा, छू ले छू ले छू ले यीशु के नाम में, हालेलुया खुदावंद छू और हमें आजाद कर, बहाल कर खुदावंद खुदा, हमारे घराने बहाल हो यीशु के नाम में, और खुदावंद
तेरी इलाही मोहब्बत, तेरी ऐ खुदावंद खुशी खुरमी शादमानी हमारी जिंदगी में आए, ये आसमानी खुशी से ऐ खुदावंद हमारे घरानों को भर दे यीशु के नाम में। हम हर रोज, हम हमारे बच्चे यीशु के नाम में हर रोज आसमानी रोटी खाएं, आसमानी खुराक हासिल करें खुदावंद खुदा, और कुवत पाए, जोर पाए खुदावंद यीशु के नाम में। हम ऐ खुदावंद खुदा अब से हमेशा तक, जब तक हम इस जमीन पर हैं खुदावंद, हम और हमारा घराना तेरे नाम को जलाल देने वाला हो यीशु के नाम में। खुदावंद हम ऐ खुदावंद कुवत से, जोर से खुदावंद मामूर होकर दुश्मन का मुकाबला करने वाले बने। ऐ खुदावंद खुदा हमारे हमारे जो मैदान है खुदावंद खुदा, उन मैदानों में खुदावंद फतह सिर्फ तेरे लोगों की हो, हमारी हो यीशु के नाम में। हम हमेशा के लिए अपने लिए खुदावंद यीशु के नाम में फतह का ऐलान करते हैं। अब दी फतह, विक्ट्री खुदावंद, हम विक्टोरियस लाइफ गुजारे खुदावंद, मामूर जिंदगी अपने लिए मांगते हैं खुदावंद। ऐ खुदावंद तेरा इत्मीनान मांगते हैं खुदावंद, आसमानी इत्मीनान, रूहानी तौर पे खुदावंद खुदा हम सुकून मांगते हैं, पीस को खुदावंद अपनी सोचों में, अपने दिल में, अपनी हड्डियों के लिए मांग लेते हैं खुदावंद। खुदावंद जो जिस्मानी तौर पर बेचैनी का शिकार हैं और उनकी हड्डियों में, उनके पट्ठों में, उनके अंदर एक बेचैनी है और वो बेचैनी की वजह से वो बीमार रहते हैं, खुदावंद यीशु के नाम में आज इसी वक्त खुदावंद तू छू, तेरे लहू के चश्मे उनमें जारी हो जाए, और ऐ खुदावंद तेरे उनकी कुदरत से वो तेरा इत्मीनान हासिल करें, जिस्मानी और रूहानी शिफा को क्लेम करते हैं यीशु के नाम में। हम उसे ट्रांसफर करते हैं यीशु मसीह नासरी के नाम में। मुकम्मल तौर पे खुदावंद तेरे लोग रिहाई पाएं, तेरे लोग है खुदावंद निजात पाएं, तेरे लोग खुदावंद आजादी पाएं यीशु के नाम में खुदावंद, क्योंकि हम गुलाम होने के लिए नहीं बुलाए गए, हम आजाद हैं खुदावंद, तूने हमें आजादी बख्शी है खुदावंद खुदा, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं खुदावंद। हर तरह की जो खुदावंद बिद्दत खुदावंद जो अब तक हमारे पीछे लगी हुई है, बिद्दत हमारी जिंदगियों में शामिल है, कहीं से कोई है खुदावंद अगर गलत तालीमों की वजह से खुदावंद अब तक खुदावंद हमारे अंदर खुदावंद तेरी मोहब्बत नहीं आ सकी खुदावंद, हमें वो रूहानी खुशी हासिल नहीं हो सकी खुदावंद खुदा, तो हम उस सारी बिद्दत प्रस्ती को, उस सारे जुए को अपनी अपनी गर्दनों से उतार कर फेंकते हैं यीशु के नाम में, और दुआ करते हैं, मुत्तफिक होते हैं कि यीशु के नाम में ये जुआ चकना चूर हो जाए यीशु के नाम में। हालेलुया, आमीन, प्रेज द लॉर्ड, यीशु के नाम में ये जुआ चकना चूर हो जाए और हमेशा के लिए हमारे अंदर, हमारे रूह बदन जान में, दिल में, हमारी हमारे पट्ठे, हमारे खून और गोश्त जो है वो ऐ खुदावंद सही तालीम हासिल करे, हमारी रूह जो है वो ऐ खुदावंद सच्ची तालीम को हासिल करे और उसे कबूल करे, हमारी हड्डियां, हमारा ढांचा जो है वो यीशु के नाम में आजादी पाए, रिहाई पाए और मजबूत होता जाए यीशु के नाम में खुदावंद खुदा। तेरी हैकल में खुदावंद हमारा बदन जो तेरी हैकल है खुदावंद, इस हैकल में सिर्फ तेरा बसेरा हो पाक रूह, हम ये बदन जो है खुदावंद ये तेरी पाक तरीन मकाम बन जाए यीशु के नाम में खुदावंद खुदा, हमें और जो अभी तक खुदावंद तैयारी में है तो यीशु के नाम में खुदावंद हम उनके लिए तेरी मदद को मांगते हैं खुदावंद, तेरी रहनुमाई को मांगते हैं खुदावंद खुदा, है खुदावंद हमें से कोई भी पीछे ना रहे खुदावंद, हर कोई खुदावंद रूहानी और खुदावंद रूहानी नेमतों से, रूहानी फलों से मुकम्मल तौर पे रास्ता हो खुदावंद खुदा, तेरे हजूर दुआ करते हैं खुदावंद खुदा कि हमारा हमारे ग्रुप का हर एक मेंबर, हर एक बच्चा खुदावंद यीशु के नाम में नबूवत करने वाला हो, रोया देखने वाला हो, गैर जुबाने बोलने और तर्जमा करने वाले हो यीशु के नाम में, कलाम की खिदमत देने वाले हो यीशु के नाम में, हालेलुया, शिफायत करने वाले हो यीशु के नाम में, मौजजात करने वाले हो यीशु के नाम में, हालेलुया। खुदावंद हमारे वजूद से हमारी बॉडी, हमारा बदन, हमारी ये जो तेरी हैकल है खुदावंद, ये सिर्फ और सिर्फ तुझे रिप्रेजेंट करे, ये सिर्फ सिर्फ और सिर्फ तू नजर आए, तेरा नाम नजर आए, तेरी मौजूदगी नजर आए, तेरा जलाल नजर आए खुदावंद खुदा, हमारे हमारे
चेहरों को खुदावंद अपने नूर से जलवागर कर। हालेलुया है खुदावंद खुदा, हम आज से खुदावंद नूर ही में नजर आए खुदावंद खुदा, हम यकीनन नूर के फर्जंद हैं। हालेलुया है खुदावंद, हम तुझसे ए खुदावंद अपनी जिंदगियों में भी वो नूर मांगते हैं, लाइट मांगते हैं खुदावंद खुदा, हमारे घरानों में खुदावंद जहाँ कहीं तारीख मकाम है यीशु के नाम में खुदावंद वो रोशन हो जाए, क्योंकि तारीखी का रोशनी से कोई मुकाबला नहीं, तारीखी का रोशनी से कोई मेल मिलाप नहीं है खुदावंद। हमारे घराने रोशनी के घराने कहलाएं यीशु के नाम में, हमारे घराने खुशी के घराने कहलाएं यीशु के नाम में, हम और हमारे घराने मोहब्बत के घराने कहलाएं यीशु के नाम में। खुदावंद खुदा हिकमत और दनाई की रूह को भी मांगते हैं यीशु के नाम में। आए खुदावंद आगे भी आने वाले हर दिन में खुदावंद तेरी रहनुमाई को मांगते हैं, तेरी ए खुदावंद तेरी प्रेजेंस को मांगते हैं हर एक के लिए खुदावंद, और जहां कहीं हम कमजोर हैं यीशु के नाम में तो उससे नया जोर और मुकम्मल तौर पे खुदावंद जोर मांग लेते हैं खुदावंद, भरपूर तौर पे जोर को मांगते हैं, कुवत को मांगते हैं, उसे रिसीव करते हैं यीशु के नाम से आती हुई कुवत को। हालेलुया प्रेज द लॉर्ड, तेरा शुक्र हो खुदावंद। ए खुदावंद जहां कोई डिप्रेशन का शिकार है, परेशान हो रहा है खुदावंद, और वो एग्जाइटी में जा रहा था खुदावंद, टेंशन में था खुदावंद, आज तेरे हुजूर ये दुआ करते हैं खुदावंद कि उसकी सारी परेशानियां खुदावंद यीशु के नाम से खत्म हो, और तेरा बंदा तेरी बेटी तेरा बेटा खुदावंद तेरे लोग खुदावंद यीशु के नाम में तेरा इत्मीनान हासिल करें, तेरा इत्मीनान हासिल करें, उनके जहन उनकी सोचें उनका रोम रोम अंग अंग यीशु के नाम में आजाद हो, और तेरा सुकून तेरी खुशी तेरा इत्मीनान तेरा आराम मांग लेते हैं खुदावंद यीशु के नाम में। खुदावंद तू बोल, तू तेरे खुदावंद तेरे महबूब के साथ तेरा एनकाउंटर मांग लेते हैं खुदावंद, तू खुद आके बात कर, तू बोल खुदावंद कलाम कर, ख्वाबों में सोचों में खुदावंद तू कलाम कर खुदावंद खुदा, रोया के जरिए बात कर खुदावंद, एक एक दूसरे के लिए खुदावंद हम खुशी की खबर देने वाले बने यीशु के नाम में। खुदावंद हमारी दुआओं से खुदावंद हम भी आजाद हों, और हमारे बच्चे भी और हमारे ग्रुप के लोग भी खुदावंद, हम सब बहन भाई दूसरे की दुआओं के वसीला से आजाद हों, हमारी जिंदगियों में बेदारी का काम हो, हमारी जिंदगियों में तेरे जलाल का काम हो खुदावंद, हमारी जिंदगियों में तेरा काम हो यीशु के नाम में। हालेलुया प्रेज द लॉर्ड, तेरा शुक्र हो खुदावंद, तेरा शुक्र हो यीशु बाप, तेरा शुक्र हो खुदा बाप, तेरी तारीफ करते हैं ऐ बाप, तेरी शफकत का हाथ हमेशा हम अपने ग्रुप पे हर मेंबर पर मांगते हैं खुदावंद, जहां कहीं हमें खुदावंद बाप की शफकत चाहिए ऐ खुदा बाप हमारे लिए तू खड़ा होना, हमारी तू फिक्र कर खुदावंद, यकीनन तू करता है, हम अपनी सारी परेशानियां सारे दुख सारी तकलीफें सारे रंजो गम तुझे देते हैं, तेरे आगे रख देते हैं, और तुझसे खुदावंद खुशी को इत्मीनान को और बरकत को और शफकत को रिसीव करते हैं यीशु के नाम, क्योंकि तू हमारा बाप है, हमारे जमीनी बाप से ज्यादा तू हमारी फिक्र करता है, हमसे मोहब्बत करता है बाप, तेरी मोहब्बत पे कोई शक नहीं। हालेलुया थैंक यू जी, थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू जीसस, हालेलुया यीशु, हम जहां कहीं हमें भाई की जरूरत है, हमें अपने में अपने ऐ खुदावंद तू हम तुझ में ऐ खुदावंद खुदा वो सच्चा दोस्त वो भाई वो महबूब देखते हैं खुदावंद, तू हमें वो उस मोहब्बत से भर दे हमारी जिंदगियों में खुदावंद, जहां कहीं इन रिश्तों का खालीपन है खुदावंद यीशु के नाम से हम उस मोहब्बत को रिसीव करते हैं, तो उससे वो रिश्ता बना लेते हैं खुदावंद, हम ऐ खुदावंद हमें खुदावंद वो मोहब्बत तू दे खुदावंद खुदा, हमें महबूब किसी मोहब्बत दे जो अपनी जिससे वो मोहब्बत करता है उसके दिल के ख्यालों को भी जान लेता है। हालेलुया तेरी मोहब्बत में कोई तकलीफ नहीं है खुदावंद, तू दर्द देता नहीं बल्कि दर्द ले लेता है। हालेलुया तूने अपने ऊपर सारे दर्द ले लिए, हम तुझसे वो मोहब्बत मांग लेते हैं खुदावंद खुदा, ए खुदावंद हमें भर, हमारा मददगार जो कि पाक रूह है हम उसके लिए भी गुजार हैं, हम एक एक के लिए पाक रूह की मामूरी मांगते हैं, अपने लिए अपने पूरे ग्रुप के लिए अपने खानदानों के लिए पाक रूह की मामूरी मांगते हैं, होलीनेस को मांगते हैं, होली स्पिरिट को मांग लेते हैं यीशु के नाम में, यीशु के नाम में, यीशु के नाम में, हम सबको पाक रूह की रहनुमाई से चलना सुनना उठना बैठना जिंदगी बसर करना सिखा दे, हम सुनने वाले बने, हम ताबियादारी करने वाले बने, हम फरमा बरदार बने यीशु के
नाम में। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द नेम ऑफ जीसस। हम फतामंद जिंदगी गुजारे यीशु के नाम में। प्रेज द लॉर्ड है खुदावन, तेरा शुक्र हो, तेरा शुक्र हो है खुदावन। मेरा ईमान है खुदावन कि जो ये सब कुछ जो हमने मिलकर मुत्तफिक होकर मांगा है वो यीशु मसीह नासरी के नाम से हमने पाया है। प्रेज द लॉर्ड, ये सब कुछ मांगे थे और पा लेते हैं यीशु मसीह के जिंदा और जलाली नाम में। आमीन आमीन। अब हमारे खुदा उनका फजल, उसकी तसल्ली, उसका इत्मीनान हम सबों के साथ हमेशा तक होता रहे, जब तक के खुदा यीशु मसीह आ नहीं जाता। आमीन। गॉड ब्लेस यू। मैंने देखा है जैसे दीदी ने प्रेयर की के ताले जो हैं वो खुल रहे हैं, तो मैंने ऐसे ऐसे देखा है कि ताले जो हैं वो खुल रहे हैं। दरवाजा मैंने देखा है और ताले देखे हैं, और तीन जो ताले हैं वो मैंने देखे हैं, खुदावन्द ने खोले हैं। और उसके बाद मैंने देखा है कि जैसे जैसे जब बैरे कुलजम जो था दो हिस्से हो गया था और खुदावन्द ने रास्ता बनाया, बिल्कुल उसी तरह मैंने देखा है कि खुदावन्द ने ऐसे जो रास्ता जो है वो बन गया हमारे लिए। जो भी कहीं पे भी हम फंसे हुए हैं, कहीं मुश्किल में हैं, परेशानी में हैं, तो खुदावन ने हमारे लिए रास्ते जो हैं बना दिए, खोल दिए हैं। और फिर मैंने देखा है कि जैसे एक जैसे कह लें कि एक औरत को देखा है, और मैंने देखा ऊपर आसमान जो है खुल गया है और रोशनी जो है उसके ऊपर जो है इस तरह आई है जैसे दोनों तरफ जो है वो सॉरी, तो उस रोशनी को मैंने देखा है कि हमारे ग्रुप पे उस तरह आके ठहर गई है। और फिर मैंने देखा है कि जैसे एक वाइट शाइनिंग जैसे एक लिक्विड है, तो हमने ऐसे जैसे कह लें कि झोलियां आगे की हुई हैं, तो खुदावन्द ने हमारे झोलियों में वो जो एक लाइट जैसी है, जो लिक्विड जैसा है, वो हमारे अंदर हमारे ऊपर उंडेला है, और वो शादमानी की जो रूह थी वो साथ ही खुदावन्द ने जैसे पहले बताया। और खुदा ने आज हमें अपनी शादमानी से भर दिया है, इसलिए खुदावन्द का मैं शुक्र करती हूँ कि खुदावन्द ने जहाँ कहीं भी हम कहीं उसमें फंसे हुए थे, ताले लगे हुए थे हमारी रूहानी बरकतों के ऊपर, तो खुदावन्द ने आज वो ताले भी खोले हैं, तो खुदावन्द का मैं शुक्र करती हूँ। और भी किसी के साथ खुदावन्द ने कोई कलाम किया है तो वो शेयर कर सकता है, किसी को टच किया है खुदावन्द ने अगर। ओके जी, ठीक है। तो मैं ये कल के लिए कहना चाहती हूँ कि ज़रूर कल ना रोज़ा रखें आप, जैसा कि हम वेनसडे को पहले भी रखते थे जब हम पाखरू के बपतिस्मे के लिए प्रेयर कर रहे थे, है ना। तो ज़रूर जो रख सकता है, सारे नहीं अगर, लेकिन कल सारे रोज़ा रखें, दुआ में हम कहें ठहरेंगे। वैसे तो हम रूहानी जो जंग है उसी पे थोड़ा सा सीख रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं, लेकिन हम कल रोज़ा रख के कुछ लोग तो रख रहे हैं, लेकिन जो नहीं रख रहे थे, जिनको याद नहीं रहता था, तो वो भी अगर रख सकते हैं तो कल वेनसडे को आप जरूर रोज़े में और हम दुआ में ठहरेंगे। और एक और बात मैं कहना चाहती हूँ कि जो कल मैं कह रही थी या शायद एक दिन पहले भी कहा कि जो नहीं रेगुलर आ रहे मैं उनको निकाल रही हूँ ग्रुप में से, तो जो हमारे मेंबर हैं, मतलब रेगुलर मेंबर हैं, जो हमारी फैमिली है, जो कह लें आ रही है, ये उनसे मैं बात नहीं कर रही जिन्होंने सिर्फ अपना नाम दे दिया हुआ है ग्रुप में और वो कभी भी नहीं आ रहे, ये उनकी बात हो रही थी। तो मैं थोड़ा ये क्लियर करना चाहती थी कि आप जो थोड़ा सा कल मैंने कहा तो शायद कुछ लोग
जो हमारे पक्के मेंबर है कह ले, वो भी थोड़ा पूछ रहे थे, तो उनकी बात नहीं हो रही, जिनके सिर्फ इस ग्रुप में नाम आए हैं और वो कभी भी मीटिंग में नहीं आए, ये मैं उनकी बात कर रही थी। तो इसलिए जरूर अपने दिल से वो ये निकाल दें, ऐसा नहीं है। ठीक है, तो जो हमारे मेंबर हैं जो हर मीटिंग में आते हैं या कुछ दिन नहीं भी आते या तो उनकी बात नहीं हो रही, जिनके सिर्फ नाम है और वो मीटिंग में कभी भी नहीं आते, है ना, मैं उनकी बात कर रही थी कि वो फिर हमारे जो ग्रुप है मैं उनको उसमें से निकाल रही हूँ जिनके सिर्फ नाम आए हुए हैं। और लेकिन उनमें से भी आपने नोट किया होगा कि जो हमारी फैमिली मेंबर हैं, जो मतलब कह ले कोई मेरा भाई है या बहन है या भाभी है या आपके आगे फैमिली मेंबर है, जो मेरे हैं या आपके भी आगे फैमिली मेंबर है, उनको मैं नहीं निकाल रही। उनकी कोई फैमिली प्रॉब्लम हो, वो नहीं आना चाह रहे, तो मैं उनको निकाल रही हूँ, ठीक है। लेकिन जो रेगुलर हैं या जो हमारे या व्हाट्सएप पे भी जो जैसे कह ले किसी ना किसी तरीके से कोई वीडियो कोई आमीन या कुछ वर्स वगैरह भेज देते हैं, उनको भी नहीं निकाला। तो इसलिए ये जो थोड़ा सा कह लें गलत फहमी सी थोड़ी कल पैदा हुई है, तो मैं चाह रही थी कि आज मैं रिकॉर्डिंग में ही आपके साथ शेयर करूँ कि आप लोग इस जो कह लें गलत फहमी थोड़ी सी हो गई है उसको दूर करें। मैं उनकी बात नहीं कर रही, है ना, जो कभी भी नहीं आते हमारी मीटिंग में, ये उनकी बात हो रही, ठीक है। तो कल जरूर याद से रोजा रखें, हम दुआ में ठहरेंगे, और वैसे तो हम रूहानी जंग के लिए ही सीख रहे हैं, तो लेकिन हम कल खास जो कह लें मैं हमारी सुरैया है जो लीड करेगी, तो हम रूहानी बांझपन और जिस्मानी बांझपन पे दुआ करेंगे, और साथ जो हमारा ये जो टॉपिक चल रहा है जो थीम है हमारी कल का जो भी, सॉरी मैं भूल गई कि कल कौन से फल पे हमने बात करनी है, एक तो वो बोझ होगा लेकिन कल हम ओके ठीक है, तो दूसरा हम करेंगे कि जो रूहानी बांझपन है और जो जिस्मानी बांझपन है, किसी तरह भी हमारी फैमिलियों में चल रहा है हमारे ग्रुप में है, तो उसको हम इस लानत को कह लें कैंसिल करेंगे, है ना, इससे आजादी को बहाली को अपने लिए मांगेंगे खुदा उनसे, है ना, और उन जो किसी भी तरह उसने बदरूहों ने हमें जकड़ा हुआ है उससे आजादी को पाएंगे, ठीक है। तो गॉड ब्लेस, जो अगर किसी ने कुछ कहना है तो वो कह सकता है जी। हमारे साथ ये नशाब, क्या नाम है सुरैया? नशाब मेरी फ्रेंड है, नशाब जहाँ शकीला नाम है, ये इनके हस्बैंड का नाम है नशाब। ओके प्रेज द लॉर्ड जी। हाँ जी, कुछ कहना है आपने सिस्टर? हेलो शकीला, शकीला हाँ जी, हाँ जी प्रेज द लॉर्ड, हाँ जी सलाम जी, क्या हाल है, कैसे हैं आप? शुक्र है खुदा का, सब ठीक ठाक, आप सुनाएं कैसे हैं? हाँ जी शुक्र है। सॉरी मैंने रिकॉर्डिंग बंद कर लूँ, एक मिनट, सॉरी।